that the Colonel Babu Shah's class is there. You must have gone through the website. You must have gone through the prospectus. Then I have also shared in the meeting also that the sir who is going to speak today is Lieutenant Colonel Ganesh Babu. The best thing that ever can happen to AFPI is Sir's association. And it's been consecutively third year that sir is being associated with us. And whatever sir has given the guidance to our students, it is much, much, much beyond SSB. It is not limited up to SSB. Sir himself has served in the army for 30 years and thereafter he is conducting his own classes in Pune. Then he was, prior to his retirement, he was also a selector in selection center. And the one thing why I have landed up to him, or AFPI has landed up to him and requested him to be part of AFPI, is only that, you know, sir is not telling you how you should pass your SSB. So I'm very much sure that many of you must be surprised ki sir hum to yahi karne aaye fir sir ye nahi batate hain to kya batate hain, theek hai. So see, as we all know that SSB is a personality test, and what we need to develop is individual as a good human being and good personality. And exactly how to build a good personality, ye jo curriculum hai. So sir has got designed his own modules to take you through this transformation phase of changing your personalities. So it's a great honor and it's a great pleasure to have Lieutenant Colonel Ganesh Babu sir always and every time, whether it is Zoom meet or whether it is live session, or whenever he is traveling to Nagpur to guide our students, or whenever he is conducting the online sessions. Without taking much time, I would like to hand over to Lieutenant Colonel Ganesh Babu sir, and I would request sir to please guide our students with your words of wisdom, sir. Thank you, sir. Yeah, thank you, Atul, for giving me this opportunity, and I really admire my association with AFPI. And I hope the screen is visible. Thank you, sir. Thank you, sir. The screen is visible. Sabhi ek bar haath khada karo, screen visible hai to. Okay, fine. First of all, to all parents and all children who have decided to join AFPI, welcome to AFPI. On behalf of AFPI and its faculty, I am also associated with them, and I can only say that this decision, जो भी पेरेंट्स ने आपने ये डिसीशन लिया है, वी हैव ऑल एस्पायर्ड दैट आवर चिल्ड्रन शुड बिकम एन ऑफिसर. बनेंगे नहीं बनेंगे, दैट्स अ मैटर ऑफ सब्सिक्वेंट रिजल्ट कैसा आता है. बट वन थिंग आई कैन अश्योर यू, आई माई सेल्फ आई एम अ फादर ऑफ अ डॉटर हु इज 22 इयर्स ओल्ड. दिस डिसीशन ऑफ जॉइनिंग AFPI विल डेफिनेटली बी अ टर्निंग पॉइंट इन टर्म्स ऑफ योर चाइल्ड्स, यू नो, ओवरऑल डेवलपमेंट. आई एम नॉट मेकिंग टॉल क्लेम, आई विल प्रूव इट. एंड I'm absolutely, जो भी यहाँ पे वर्ड बोलूंगा, I'll not be speaking because I'm associated with AFPI. I'm actually doing, conducting large number of workshop all across the country. And this association, this Athav, he's in his young 30s. I find a kind of fire within his belly. You know, ये जो कर रहा है, ये छोटा सा है, 30 years का है, but whatever he's doing, there's a sincerity of purpose, there's a sincerity of intent. And उसके कारण मुझे इनके साथ का एसोसिएशन में एक बड़ा पर्सनल टच है. माय एसोसिएट विद अथर्व, इट्स नॉट ओनली एट अ प्रोफेशनल लेवल, देयर इज टू मच ऑफ अ पर्सनल अटैचमेंट टू हिम फॉर द काइंड ऑफ पर्सन एंड एनर्जी. मैं इसको कोई प्रेज नहीं कर रहा, आई हैव सीन हिम द कमिटमेंट एंड द फायर इन हिज बेली. सो वेलकम टू ऑल द स्टूडेंट्स, 17 गर्ल्स एंड 28 बॉयज. एंड आप लोगों ने मिशन एनडीए ज्वाइन करने का किया है लड़कियों के लिए, दिस इज द सेकेंड बैच. एंड लड़कों के लिए तो ऑफकोर्स एनडीए वॉज ऑलवेज देयर. So before, more than the children, I appreciate the parents, and khaskar ladkiyon ke parents, to have, you know, decided to, you know, commit your daughter, young daughter, 16-17 saal ke bacche ko ek NDA ka mission, NDA mein jana. It's a, definitely it's a glass ceiling ka breakage, because NDA was so far only for boys, and ladkiyan could go to the NDA only after 20 apna graduation ke baad mein. In fact, my sister long back wanted to join, us time mein BSc was required, so she was a BA ग्रेजुएट थी, तो शी कुडंट गो. सो अभी वो बच्चों को देखते हो तो बोलती है काश मेरे टाइम पे भी होता. सो वी आर फॉर्चुनेट दैट आर टाइम में हमारे बच्चे, यू नो, ऑल दी 17 गर्ल्स, यू आर इन द सेकंड बैच ऑफ एनडीए के लिए जाने वाले हो. सो आई रियली अप्रिशिएट ऑल पेरेंट्स, बोथ बॉयज एंड गर्ल्स का. एंड आई होप दैट योर ड्रीम्स, योर एस्पिरेशंस आर मेट थ्रू दिस एंटायर जर्नी, है ना. यहाँ पे हम तीनों का कोलैबोरेटिव एफर्ट्स है, स्कूल का है, पेरेंट्स का है, and all faculties ka hai. And definitely it will be a collaborative effort,
and we will work through it. So congratulations to all parents and children. Now I spoke about Chhatrapati Shivaji Maharaj AFPI in Nagpur, which you all have selected. I don't know what is the basis of your selection. Now, before we talk about this, I want to go to their website. AFPI ke website mein aaj dobara jana. This website claims some big things. And aap log usko shayad padha hoga. Pehla likhta hai, Chhatrapati Shivaji Maharaj Nagpur is a center with a holistic approach about getting the deserving candidates into National Defense Academy. The word I will like you to focus is they claim holistic approach. Hana? Now, this can be a marketing gimmick. This can be a marketing gimmick because ye pakad, ye aise likh diya, toh parents bade attract honge, bhaiya, holistic hai. We'll see that. Next is it says, despite many existing coaching centers available in India to guide youth through IIT JEE, there are very few such institutes which channelize student. Point to note, it claims it channelizes student. AFPI, jis school mein aapke bachche aaye hue, this school is claiming it channelizes student. These are all tall claims. Next is, it says, these institutes have successfully been able to get the students qualify the written test, which is an academic test of the NDA Vision 60, but they often have not been able to ensure the final admission to the academy, primarily because they only focus on the academic part and rarely on the preparation for the service selection board interview. Indirectly, they are claiming ki na sirf ye academic mein aapko bachchon ko train karenge, academic matlab jo 11th 12th mein, they are also claiming that from the very beginning, that's inception say, they will put you through a 2 years ka training module on the domain of leadership and personality development, which is for the SSB interview. Normally ये एक गलती कोचिंग सेंटर्स क्या करता है कि ये जो एसएसबी का ट्रेनिंग की शुरुआत करता है एनडीए का रिटर्न का रिजल्ट आने के बाद. दैट्स टू लेट. You cannot, you know, आप गाड़ी की सर्विसिंग उस टाइम नहीं करा सकते हो जब आपका रेस शुरू हो चुका. That has to be done long back. So this institute's claim that. Then it says, at you know, AFPI Nagpur students, we shall not only be preparing the students for NDA, TES and all that, but they will also be groomed and how systematically over 2 years. It's again a very, very tall claim. They will also be groomed systematically over 2 years for clearing the SSB interview. Hence, AFPI Nagpur blends the two essential, namely the preparation for the written conducted by the UPSC and clearing the SSB. And aap parents ko main aaj abhi bata raha hu from the beginning ki SSB ka jo selection hai, it is not a knowledge-based selection. It is a personality-based selection. Ye vyaktitv ke aadhar par hai. And AFPI Nagpur is claiming कि ये आपके बच्चों को ना सिर्फ एकेडमिक्स के लिए तैयार करेंगे, ना सिर्फ एनडीए रिटर्न के लिए तैयार करेंगे, विच एवरीबॉडी इज डूइंग, दे आर आल्सो क्लेमिंग कि आपका बच्चा रिटर्न क्लियर करे या ना करे, देयर पर्सनालिटी एंड लीडरशिप डेवलपमेंट विल स्टार्ट फ्रॉम डे वन. इट्स अ टॉल क्लेम. आई एम टेलिंग यू, इफ आई वॉज अ फादर, आई वॉज अ मदर, इफ आई लुक एट इट्स अ बिग क्लेम. नाउ द पॉइंट इज, एफ यू हैज मेड क्लेम एंड यू हैव गॉट ऑन टू दिस. नाउ द क्वेश्चन इज वेदर इट इज राइट और रॉन्ग. Whether it is right or wrong, and I'm telling you, I second it. I second it. They actually do it. And ab aap bologe main kaun hota hu ye bolne wala, just because I'm associated with AFPI? No, I'm not saying because of that. I'm saying because of certain in my own experience. Let me tell you, before that, let me tell you a word about me. And my name is Colonel Ganesh Babu, and I was in the army for 30 years in the Corps of Signals. Or mera qualification jo hai, BSc, BTech, ENTC. I'm a gold medalist in applied psychologist, distinction in MBA self-management, crisis management, postgraduate diploma in counseling and spiritual health. And I'm a student counselor and a marriage counselor. I'm into marriage counseling and students, not clinical. बिहेवियरल प्रॉब्लम जो बच्चों के टीनेज में जो पंगेबाजी करते हैं ना, उल्टा पुल्टे यू नो पिंकी के पीछे घूमते हैं, उल्टा पुल्टा डिस्ट्रैक्टेड माइंड है, उस तरह की चीजों में आई एम इन्वॉल्व. सो दिस इज माय एजुकेशनल बैकग्राउंड. एंड मेरा AFPI के साथ जुड़ने में जो है एकेडमिक्स में आई एम नॉट इन्वॉल्व. मैं एकेडमिक्स की पढ़ाई में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स में आई एम नॉट इन्वॉल्व विद AFPI. I was a group testing officer with 21 SSB Bhopal and 11 SSB Allahabad, where my job was to select potential candidates for the Indian Armed Forces, Army, Navy, Air Force, and sometimes even Coast Guard के लिए. जब Coast Guard में भीड़ ज्यादा होता था तो उसके लिए officers का selection, उसमें तीन लोग होते हैं, एक साइकोलॉजिस्ट, एक इंटरव्यूइंग ऑफिसर और एक GTO. इन लोगों के सामने हमने अपने बच्चों को भेजना 2 साल के बाद NDA रिटर्न क्लियर करने के बाद. और इन लोगों ने, तीनों लोगों ने कलेक्टिवली डिसीजन लेना है कि हमारा बच्चा एनडीए में जाने योग्य है या नहीं है.
And this is not an easy journey. I'm telling you from the start, it is not an easy journey, but it is also not an impossible journey. It is possible provided हमारे faculty में, school में, हम लोगों में, parents में और बच्चे में इच्छा शक्ति हो, तब हो सकता है. So इच्छा शक्ति absolutely चाहिए ही चाहिए, है ना? Now इसके अलावा मैं एक ऑर्गेनाइजेशन है डिफेंस इंस्टीट्यूट ऑफ साइकोलॉजिकल रिसर्च, ये डीआरडीओ का ऑर्गेनाइजेशन है, डिफेंस इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट डीआरडीओ एमओडी का है, उनके लिए मैं एक प्रोजेक्ट कर रहा था. ये डायरेक्टर डीआईपीआर का लेटर है, इसमें आप ध्यान से देखोगे तो इसमें दो चीज के बारे में बोला है, एक है ए एफ ओ एस ओ पी और ए आई. ए स्टैंड्स फॉर असिस्टेड इंट्रोस्पेक्शन, इसका नाम अभी एसएमएल है. ये ए एफ ओ का फुल फॉर्म है आर्म फोर्सेज ऑफिसर सिलेक्शन ओरिएंटेशन प्रोग्राम. ये आज इंडिया में इकलौता प्रोग्राम है एसएसबी का जो डीआईपीआर डायरेक्टर का रिकॉग्नाइज है, और इसको मल्टीपल लेवल पे आर्मी नेवी एयरफोर्स के सामने प्रेजेंटेशन किया है. और ये मैं 8 सैनिक स्कूल में अलग अलग ड्यूरेशन में किया था, सैनिक स्कूल सतारा, सैनिक स्कूल बालाछड़ी गुजरात में, सैनिक स्कूल घोराखल ये उत्तराखंड में, चित्तौड़गढ़ राजस्थान में, एंड मल्टीपल प्लेसेस. ये आर्मी इंस्टीट्यूट टेक्नोलॉजी पूना में, ये आर्मी का ऑर्गेनाइजेशन है. और ये मतलब देयर आर सो मेनी स्कूल्स, सियागढ़ ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट है ना, फर्गुसन कॉलेज कोयम्बतूर, फर्स्ट लेटर इज फ्रॉम तमिलनाडु कोयम्बतूर, आई गो टू मल्टीपल फर्गुसन कॉलेज, पुणे यूनिवर्सिटी फर्गुसन कॉलेज, डीवाई पाटिल, डीवाई पाटिल के मल्टीपल, सो देयर आर एनसीसी के बिहाफ में. सो आई एम ऑफिशियली एंड अनऑफिशियली बोथ कैपेसिटी में आई एम डूइंग दिस. एंड अगर आपको चाहिए तो यू कैन नोट डाउन दिस, पेरेंट्स कैन ऑल्सो नोट डाउन दिस, इफ यू गो टू द यूट्यूब एंड टाइप ए एफ ओ एस ओ पी, यू विल फाइंड देर आर लार्ज नंबर ऑफ वीडियोज ऑन दैट. एंड दीज वीडियोज इवन दो वो एस एस बी के लिए है, बट दे आर सो क्लियर कि पेरेंट्स आई विल रिक्वेस्ट यू टू वॉच दिस वीडियो एंड यू कैन एक्चुअली स्टार्ट ग्रूमिंग योर चिल्ड्रन एट योर ओन लेवल ऑल्सो बिसाइड्स वॉट ए एफ आई इज गोइंग टू डू इट. एंड अगर आपके किस, अगर दिस इज माई नंबर 9090099035, आई विल रिक्वेस्ट टू काइंडली नोट दिस डाउन. और अगर आपके कॉन्टेक्ट में कोई भी बच्चा या कोई स्कूल, कोई ऑर्गेनाइजेशन जो चाहता है इस तरह का ट्रेनिंग उनके एफ पी आई की तरह चाहता है, यू कैन कॉन्टेक्ट मी ऑन दिस नंबर, इजी टू रिमेम्बर 9090099035. काइंडली शेयर इट, बहुत इंडिविजुअल को भी शेयर कर सकते हो, स्कूल्स को भी कर सकते हो. आई विल इफ यू वॉन्ट आई कैन शेयर दैट नंबर थ्रू अपना क्या नाम है अथर्व के थ्रू भी मैं आपको शेयर कर दूंगा. नाउ सेकंड प्रोग्राम इज असिस्टेड इंट्रोस्पेक्शन, एआई इज असिस्टेड इंट्रोस्पेक्शन, जिसको मैं आज सेल्फ मैनेजमेंट लीडरशिप बोलता हूँ. सेल्फ मैनेजमेंट लीडरशिप का जो टारगेट ऑडियंस है उसमें पेरेंट्स आप लोग भी है. आई टोल्ड यू आई एम इनटू काउंसलिंग, आई एम इनटू, इसका बेसिक फंडा है हमारे बच्चे हो या हम हो, हम दो दुनिया में रहते हैं, एक हमारे अंदर की दुनिया और एक हमारे बाहर की दुनिया. अगर हमारे अंदर की दुनिया में कॉन्फ्लिक्ट है, वो कॉन्फ्लिक्ट हमारे जीवन में बाहर की दुनिया में भी आता है, बच्चे भी हो या हम मैरिड कपल हो या प्रोफेशनल लाइफ हो. अगर मेरे अंदर कचरा भरा हो, वो कचरा हमारे रिश्तों में आता है, और उसी तरह से अगर मेरे अंदर हार्मनी हो, वो हार्मनी हमारे जीवन में बाहर भी आता है. रिश्ते अच्छे हैं या अच्छे नहीं है, वो हम कैसे मीठा बोलते हैं या कैसे बिहेव करते हैं उसके आधार पर नहीं है. रिश्तों का आधार हम एक दूसरे के बारे में किस तरह की विचारधारा रखते हैं. सो सेल्फ मैनेजमेंट लीडरशिप का जो मूल टैगलाइन है वो ये है, दैट इफ यू कैन मैनेज द वर्ल्ड इनसाइड यू, यू कैन मैनेज द वर्ल्ड आउटसाइड यू. ये बच्चों के लिए भी लागू है, माँ बाप के लिए भी लागू है, हम फैकल्टीज के लिए भी लागू है, कि हमारे बच्चों को हमने अपने मन के ऊपर नियंत्रण करना सिखाना है. क्योंकि मन रूपी घोड़ा अगर बच्चे के हाथ में आ गया तो उसकी एकाग्रता की शक्ति बढ़ेगी, डिस्ट्रैक्शंस कट होंगे, वो यूट्यूब वीडियो को उतना ही देखेगा जितना देखना है. लेकिन अगर मन रूपी घोड़ा फ्री छूट गया फिर लक्ष्य को पाना मुश्किल है. सो देयर आर टू टाइप्स ऑफ एफर्ट, स्केलर एफर्ट्स एंड वेक्टर एफर्ट. हमने अपने बच्चों को स्केलर एफर्ट से वेक्टर एफर्ट में चढ़ाना है. वेक्टर एफर्ट का मतलब दिशा भी सही करना है और गति को भी ठीक करना है, वरना तेज गति से गलत दिशा में चले गए तो एफर्ट तो लग जाएगा लेकिन रिजल्ट नहीं आएगा. Now this is a collective effort. इसमें स्कूल का काम है, स्कूल के फैकल्टी का काम है, मेरा काम है, मम्मी पापा काम है और बच्चे का भी काम है. So it's a collective effort. And मैं ये जो SML के self management leadership पर multiple level पे काम करता हूँ, आपके बच्चे 11th 12th में, but I do it for मल्टीपल लेवल इंडक्शन ट्रेनिंग प्रोग्राम. मल्टीपल इंजीनियरिंग कॉलेज में जो बच्चे नए नए आते हैं उनका दिमाग खराब हो रहा होता है, आते हैं गोल सेटिंग के लिए, पता नहीं कब गोल सेटिंग से गर्ल सेटिंग चला जाता है, ना गोल्ड मिलता ना गर्ल मिलता है. सो आई एम इनटू इंडक्शन ट्रेनिंग, देन आई एम इनटू प्री प्लेसमेंट ट्रेनिंग.
प्री प्लेसमेंट ट्रेनिंग मतलब कैंपस टू कॉर्पोरेट में चेंज मैनेजमेंट करके वो करता हूँ कि कॉलेज से अगर आपको किसी कंपनी में जाना है यू नीड टू अपग्रेड योरसेल्फ। हमारे भी बच्चों को अगर उन्होंने एसएसबी में जाना है तो एक कैजुअल एटीट्यूड कंफर्ट जोन में रह के वो नहीं जा सकते, लेजीनेस के साथ नहीं जाते, उन्हें अपने अंदर कुछ आंतरिक परिवर्तन करना पड़ेगा। ये हमारे लिए भी सच है और बच्चों के लिए भी सच है। प्री प्लेसमेंट ट्रेनिंग, फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम, जो एसोसिएट प्रोफेसर आते हैं नए नए इंजीनियरिंग कॉलेज के, मोस्टली हम विद इंजीनियरिंग एमबीए स्टूडेंट्स एसोसिएट, आई विल रिक्वेस्ट यू टू पुट योर माइक्स ऑफ पेरेंट्स। सो आई एम इनटू फैकल्टी डेवलपमेंट दैट इज टीचर्स का, एंड आई एम इनटू लीडरशिप एंड पर्सनालिटी डेवलपमेंट इनटू कॉर्पोरेट ट्रेनिंग ऑल्सो। सो अदर देन दैट आई कंडक्ट लॉट ऑफ वर्कशॉप्स ऑफ पेरेंटिंग एंड रिलेशनशिप मैनेजमेंट के ऊपर, एंड आई एम ऑल्सो इनटू साइकोसोमैटिक डिजीजेस, जो मन से बीमारी शुरू होता है और तन पे आता है, यू नो सुसाइडल टेंडेंसी, डिप्रेशन, उस टाइप का भी मास फॉर्म है। स्पीकर फॉर ब्रह्म कुमारी माउंट आबू में। आई विल रिक्वेस्ट यू जब भी ऑनलाइन क्लासेस मेरे होते हैं, अगर पेरेंट्स घर पे हो, यू आर मोस्ट वेलकम टू अटेंड इट, बिकॉज यू विल नॉट ओनली हेल्प योर चिल्ड्रन, यू विल ऑल्सो हेल्प योर सेल्फ। यू कैन एक्चुअली ऑल ऑफ अस कैन बिकम आवर ओन सेल्फ काउंसलर। सो आई एम इन टू दैट डोमेन ऑल्सो, एंड आई कंडक्ट लॉट ऑफ ऑफिशियल वर्कशॉप विद इन द आर्मी ऑल्सो। ये AFMC पुणे जो है मेडिकल कॉलेज है, आई एम नॉट अ वेरी रेगुलर बट इनफ्रीक्वेंटली वहां जाता हूँ, नॉट ऑन मेडिकल थिंग बट माइंड एंड मैनेजमेंट के ऊपर, AFMC पुणे में। इसके अलावा आई एम टेडएक्स स्पीकर, टेडएक्स आपने सुना होगा, आई एम टेडएक्स स्पीकर ऑन द कॉन्सेप्ट ऑफ सेल्फ मैनेजमेंट, एंड बहुत रिसेंटली, वेरी रिसेंटली, एक महीने पहले आप लोगों ने इनको देखा होगा, रोमन साहनी अन अकेडमी का को फाउंडर है, तीन लोगों ने मिलकर किया अन अकेडमी में, रोम एक गौरव मुंजाल, एक नीरज सिंह और एक रोमन साहनी। 16 साल में एम्स से डॉक्टर बना, 22 साल में IAS बना, 2 साल के बाद उसने IAS छोड़ दिया और उसने अन अकेडमी करके एक शुरू किया है, एंड दे कॉन्टेक्टेड मी बिकॉज ऑफ द इम्पैक्ट ऑफ द क्लासेस दैट आई विंग। और ये अभी उनके कंप्लीट 7 करोड़ से ज्यादा बच्चों के लिए उन्होंने ओपन कर दिया। सो दैट्स अ स्केल ऑफ इम्पैक्ट ऑफ व्हाट आई एम डूइंग, एंड द कैटेगरी दैट अनअकैडमी हैज टेकन इज लीडरशिप। तो जो बच्चे AFPA में है उनको तो हम करेंगे, उसके अलावा आपके बच्चे हैं या आपके किसी और स्कूल में, देयर आर टू वेज टू डू दैट, दे कैन गो टू अन अकेडमी एंड रजिस्टर देयर, उन शॉर्ट कोर्सेज 2-2 हफ्ते के चलते, पेरेंट्स कैन ज्वाइन, एनीबॉडी कैन ज्वाइन। एंड इन्होंने सेल्फ मैनेजमेंट लीडरशिप को अपने कैटेगरी में लिया हुआ है, एंड इट इज नॉट सम, दे आर इनटू टेस्ट प्रिपरेशन बट दे आर टेकिंग एट अ बिग लेवल, कॉर्पोरेट लेवल पे इनटू 7 करोड़ स्टूडेंट्स को टारगेट कर रहे हैं जो उनके रजिस्टर्ड है। दैट्स द इम्पैक्ट ऑफ दिस। एंड ये सब मैं इसलिए बता रहा हूँ कि छत्रपति शिवाजी महाराज AFPA नागपुर इज मेकिंग अ टॉल क्लेम एंड दे आर एक्टिंग ऑन इट, एंड आई डोंट से दिस with other institutions, similar institutions are there जिसमें कि क्लास 1 से लेके करते हैं, बट आई हैव नॉट फाउंड दिस। आई हैव सीन देम कि वो बड़ा बड़ा क्लेम करते हैं लेकिन जब उनका 12th का रिजल्ट आता है, फिर NDA कोई गलती से पास हो जाता है, तब उनको बताते SSB क्या, दैट्स टू लेट। सो दैट वे आई एंडोर्स कि AFPA का ये यंग फाउंडर इज एक्चुअली डूइंग व्हाट ही इज क्लेमिंग। He is very modest, वो बड़ा शर्माता है, वो वीडियो भी ऑन नहीं करता है, बट आई एम टेलिंग यू योर चिल्ड्रन विल बी पुट थ्रू अ मॉड्यूल, एंड वॉट आई विल नाउ क्लैरिफाई वॉट इज दिस होलिस्टिक पर्सनैलिटी डेवलपमेंट दैट AFPA इज क्लेमिंग। नाउ मेरा एसोसिएशन AFPA में दोनों लेवल पे है, आई एम नॉट इन टू देयर अकेडमिक फैकल्टी, मैथ्स फिजिक्स ना मुझे आता ना मैं पढ़ा सकता हूँ, बट आई एम इन्वॉल्व इन AFPA इन कंडक्ट ऑफ बोथ द प्रोग्राम, सेल्फ मैनेजमेंट लीडरशिप एंड SSB का जो AFOCP का मॉड्यूल है, एंड आई एम एसोसिएट विद देम फॉर लास्ट 3 years, कोविड के टाइम में ऑनलाइन एंड सब्सिक्वेंटली ऑनलाइन एंड ऑफलाइन, एंड दिस इज द ओल्ड बैच, इसमें से आपको पता कुछ लोगों ने ये निकले भी होंगे, ही इज दिस पर्सन अथर्व, है ना, वो अपना वीडियो भी ऑन नहीं करता। सो दिस इज द ओल्ड बैच, आपसे सीनियर बैच है बच्चों, एंड इस ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों करता था। नाउ आपको पता है कि यू नो दिस इज अगेन अ वेरी, इट शोज द लेवल ऑफ कमिटमेंट दिस स्मॉल इंस्टीट्यूशन हैज हैड, कि इनके फर्स्ट बैच में से 3 बंदे रिटर्न क्लियर किया है। दिस इज नॉट, इट डज नॉट हैपन इन मेनी, इट डज नॉट हैपन इन मेनी केसेस। वन इज कैडेट हर्षा, कैडेट सौम्या पांडे सेकेंड अटेम्प्ट में, इसकी गलती से। इनफैक्ट आई विल रिक्वेस्ट, कभी मैं पेरेंट्स के साथ सौम्या पांडे का मीटिंग करवाऊंगा ऑनलाइन या ऑफलाइन, एंड सौम्या पांडे वाज अ वेरी वेरी, देवर नॉट ओनली, ये 3 नहीं थे, देवर और 7-8 का उम्मीद था, लेकिन कुछ फंडामेंटल गलतियां क्या बच्चों ने, कहीं पे ओवर कॉन्फिडेंस, कहीं पे हो जाएगा, कहीं पे तुक्का मार दिया, नेगेटिव मार्किंग में फंस गए। सो देर आर लॉट ऑफ थिंग्स टू लर्न फ्रॉम दीज चिल्ड्रन। तो बिफोर दीज चिल्ड्रन लीव द स्कूल एंड गो इन टू वेरियस डोमेन्स, हर्षाल विल गो,
इनको पकड़ के हमने ये देखना है कि व्हाट मिस्टेक्स वर डन बाय द प्रीवियस स्टूडेंट्स जो कि कैपेबल होते हुए भी दे मिस. एंड आजकल विथ लड़कियां कमिंग द रिटर्न का कॉम्पिटिशन लेवल हैज गॉन अप. मैं अभी पेरेंट्स को बताता हूँ खासकर लड़कों के लिए कि एनडीए में जो लड़कियां आ रही हैं उनकी वैकेंसी बहुत कम है 19 एंड दे आर सेपरेट फ्रॉम बॉयज. ये सही है. एनडीए में जो लड़कियां आ रही है वो लड़कियां एनडीए का एसएसबी क्लियर करने के बाद जो लड़कों का फिक्स वैकेंसी उसको नहीं खा रही. मतलब देयर 19 आर सेपरेट एडिशनल टू दी ओरिजिनल एनडीए वैकेंसी. बट ये लड़कियों ने एक टक्कर कहां दिया लड़कों को, ये जो यूपीएससी का रिटर्न रिजल्ट है उसमें कंबाइंड है. और लड़कियां जो भी आ रही है दे आर हाईली फायर्ड. मतलब ये वो इतनी मोटिवेटेड लड़कियां हैं क्योंकि फर्स्ट सेकंड बैच के हैं. तो ये जो लड़कियां आ रही है दे आर एकेडमिकली शार्प, दे इंटेलिजेंट, दे मोटिवेशन लेवल आर वेरी हाई एंड दे आर फ्रॉम द इंसेप्शन. तो ये लड़कियों ने आके लड़कों का कंफर्ट जोन तोड़ दिया. या लड़कियां हंस रही है, मम्मी पापा भी हंस रहे क्योंकि ये लड़कियां जो है लड़कों का रिटर्न का वैकेंसी को खा रहे. और रिटर्न ही क्लियर नहीं होगा तो फिर एसएसबी कहां जाएगा. सो लड़कों, वार्निंग फॉर यू, ये जो 17 लड़कियां है ना, ये लड़कियां तुम्हारे के लिए एक जबरदस्त टक्कर है. लड़कियां तुम्हारे लिए भी, यू मस्ट मेक श्योर कि जिस साला आग से तुम आए हो ना, देयर इज नो क्वेश्चन कि वन ऑफ यू डज नॉट क्लियर. और लड़कों भैया पिच्छू में आग लगा लो. और ये 17 ही लड़कियां नहीं है, ये जो तुम्हारे क्लास में 17 लड़कियां बैठी है, मेरे फोटो के पीछे दिख रहा होगा, इट्स नॉट ओनली, पूरे इंडिया में पता नहीं कितनी लड़कियां हैं. तुम्हारा बैंड बच जाएगा बिकॉज लड़कियां आर ईटिंग ए चंक ऑफ द रिजल्ट. आई डोंट नो वेदर पेरेंट्स आर एबल टू अंडरस्टैंड. एंड वो टक्कर अभी एएफपीएम में भी आ गया है. और उसके अलावा आपको एक और चीज आपको पता ही होगा कि फर्स्ट इंसेप्शन बैच का हर्षाल चौधरी जो है वो फर्स्ट अटेम्प्ट में रिटर्न भी क्लियर किया एंड फर्स्ट अटेम्प्ट में उसने एसएसबी भी क्लियर किया, मेडिकल भी क्लियर किया. सो दिस डेफिनेटली स्पीक्स समथिंग वेरी क्रेडिबल अबाउट एएफपीआई. दे डोंट ओनली जस्ट मेक क्लेम, दे एक्चुअली डू इट. एंड आई एम सेइंग इट आउट ऑफ माय एब्सोल्युटली पर्सनल एक्सपीरियंस विद माय सैनिक स्कूल में भी जाता हूं. सैनिक स्कूल में फिजिकली बहुत अच्छा करते थे बच्चों को, बट दे डोंट डेवलप ऑन सर्टन अदर एरियाज. एंड आई विल टेल यू व्हाट आर द एरियाज. एसएसबी के 36 बैच से आई विल रिक्वेस्ट यू प्लीज पुट योर माइक्स ऑफ. I will request you, आगे parents oblique बच्चे pen paper लिख सकते हो, because I will tell you what are they claiming. You can make a note of it and you can demand ये कहाँ चला गया. Your children may benefit or not benefit, that's a different thing, but they will do it. देखो घोड़े को पानी तक ले जा सकते हैं लेकिन घोड़ा पानी पिएगा या नहीं पिएगा, घोड़े का choice है. So your children will be exposed to certain things, but उसका benefit लेना बच्चे का भी है, parents का भी है. अगर बच्चा, अगर सानिका को सब कुछ समझ में आ, लेकिन सानिका करना ही नहीं चाहती तो क्या होगा, बट सानिका को वो मिलेगा. बट सानिका उसका एडवांटेज यूज करती है नहीं करती, दैट्स योर पर्सनल चॉइस. सो आई लेट मी टेल यू नाउ, दिस इज द पर्सन, ये हर्षाल के साथ है, ये है अथर जो वीडियो ऑफ करता है. ही इज नॉट वेरी, यू नो, ही इज वेरी मॉडेस्ट, वो ज्यादा अपने बारे में बोलता नहीं है. ही इज अ मैन ऑफ एक्शन, इज एब्सोल्युटली अ मैन ऑफ एक्शन. ये बात ज्यादा नहीं करता है. वो उसको बड़ा, वो बेको बोलता सर मेरे बारे में कुछ नहीं बोलता, नहीं इतना तो बोलना पड़ेगा. दिस पर्सन इज अ मैन ऑफ एक्शन. I've seen many, मैं तो बहुत जगह पे जाता हूँ, but this guy is something amazing. मैं इसलिए नहीं बोल रहा कि आपके बच्चे, इसलिए मैं बोल रहा हूँ because of my association experience with different people. So he is Mr. Athar Pandit, he is the founder, he is AFPI Nagpur. ये इसका वेबसाइट में इसने अपना नाम सबसे नीचे डाला हुआ, that shows he is a man of action. Now let's come to ये क्या होगा. Let's be very very clear, ये personality development के नाम से जब आप बड़ी बड़ी बातें claim कर रहे हैं, what is it? Now, ये जो एनडीए में जा रहे हो, हम सबके बच्चे, हम सब जितने भी बैठे, हम सब अपने बच्चों को एनडीए में जाना चाहते हैं. ये तभी होगा जब एक बहुत स्ट्रॉन्ग बुनियाद बने. जैसे किसी बिल्डिंग को बनाना, तो सबसे पहले बिल्डिंग नहीं बनाते, उसकी बुनियाद बनाते. एएफपीआई इस फाउंडेशन पे काम करता है अदर देन एकेडमिक. एकेडमिक्स तो आपके पिछले स्कूल में भी बन जाता. जब तक एक मजबूत नींव नहीं बनेगी व्यक्तित्व का और नेतृत्व का, तब तक उसके ऊपर बिल्डिंग नहीं बनेगा. एंड एएफपी एक्चुअली ये करता है. और ये कैसे करता है, ये उसी के बेस पे इन्होंने वो डाला हुआ है. सो लेट मी टेल यू एग्जैक्टली कि आपके बच्चों को मिलेगा क्या. यू कैन एक्चुअली, इफ यू वॉन्ट, यू कैन नोट इट डाउन. देर आर सर्टन थिंग्स दैट योर चाइल्ड इज गोइंग टू गेट इट बियॉन्ड हिज एकेडमिक, यू नो, ट्रेनिंग एंड एसएसबी अपना एनडीए रिटर्न का. डेफिनेटली आपके बच्चे 11th 12th में है तो एकेडमिक्स तो है ही है,
इसमें तो विदाउट सवाल ये तो आपका पुराना स्कूल भी कर देता, सो देयर इज नथिंग बिग इन दैट. इसके अलावा सिंस दे आर क्लेमिंग दे विल पुट यू थ्रू एनडीए वाला, दे विल डेफिनेटली पुट योर चिल्ड्रन थ्रू एनडीए का एक्सटेंसिव एनडीए एंड यू नो जेई का रिटर्न के लिए करते हैं. और जिस तरह का ये मॉक टेस्ट एंड जितना वॉल्यूम का ये करते हैं, आई थिंक हाफ द हाफ भी आई हैव नॉट सीन अदर इंस्टीट्यूशन डूइंग, है ना. मैक्सिमम दो तीन करा लेते हैं, ये 30-35 तक कराते हैं. I don't know, मतलब this is crazy. Sometimes I feel कि it is crazy ये क्या करता बंदा. And the children have to respond. कभी-कभी बच्चे छोड़ जाते हैं, ये founder नहीं छोड़ता, है ना. ये तो हो गया academics और academic UPSC का test. इसके बाद तीसरा आपके बच्चों को जो मिलेगा, ये हम सब बड़ा-बड़ा हर school बोलता है leadership and personality development. We will see this. They are claiming and you will actually get it. You can actually question them. And third, you will get is your children, whether they clear written NDA written ya nahi clear karte, irrespective of that, from day one, from the very beginning, they will be exposed to Services Selection Board interview. Services Selection Board interview अगर एक swimming competition है, तो NDA written clear करने के बाद आप swimming नहीं सीख सकते, आपको आज से swimming करना पड़ेगा. Now, the first दो चीजें जो है, first दो चीजें वो आपको AFPI directly देगा. First दो चीजें AFPI directly देगा. नीचे के दो चीजों के लिए AFPI included me in their team. So मेरा role नीचे के दो और school का role ऊपर के दो. In fact नीचे के दो role में भी school का एक बहुत जबरदस्त role है in terms of practice and all that. So कुल मिला के this is what your students are going to get. मतलब as parents you should exactly know होने क्या वाला आपके बच्चे के साथ. Now, क्योंकि मेरा डोमेन ये है, तो लेट मी टेल यू लीडरशिप एंड पर्सनालिटी डेवलपमेंट में AFPI के थ्रू व्हाट आई एम गोइंग टू डिलीवर. मतलब लेट द इक्वेशन बी वेरी क्लियर सो दैट देयर इज नो एम्बिग्विटी. नाउ व्हाट एवर आई एम सेइंग डेफिनेटली इट विल बी डिलीवर्ड, बट यू एंड मी इन द स्कूल एंड पेरेंट्स हैव टू एंश्योर दैट आवर चिल्ड्रन रेस्पॉन्ड टू ट्रेनिंग. इफ द चिल्ड्रन डज नॉट रेस्पॉन्ड टू ट्रेनिंग देन दिस इज लाइक घोड़े को पानी में ले जा रहे हैं और पानी पिएगा नहीं. सो लीडरशिप एंड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट लेट्स टेक हर्षाल. Today we take pride ki Harshal first batch se attempt clear ho gaya. And it's a motivation to all of us. And I'm sure all, you know, I can see Anuja shaking her head. It's a very proud thing ki first batch se ek ladka recommend ho gaya. I wish there were more people get recommended. I mean, some of them are going to go for the SSB under TES category. So let's come to personality development. Hana? Sab school bhi bolte hum personality development karte. When you talk about holistic personality development of a child, it actually involves four domains of life. जैसे एक छोटा बच्चा है, जैसे पूर्वी पैदा हुई थी वो 2.5 kg की थी, आज पूर्वी हो गई 40 kg की. तो पूर्वी का एक डायमेंशन तो दिख रहा है कि फिजिकली ग्रो कर रही है, विजिबल है. लेकिन पूर्वी का तीन और डायमेंशन है जो हमें दिखता नहीं है लेकिन डेवलप हो रहा है. इट्स नॉट ओनली फॉर पूर्वी, इट्स फॉर एवरीबडी. सो इसको समझने के लिए यूं समझ लो, जैसे एक कार है, एक कार के चार पहिए. तो मैं आप लोगों से पूछ रहा, अगर कार के तीन पहिए ठीक हो एक खराब हो तो कार चला सकते हैं अच्छे से? नहीं चला सकते. और कार के दो पहिए खराब हो, दो ठीक है, आगे के दो ठीक है, पीछे के दो क्रॉस में ठीक है? नो, कार के चारों पहिए ठीक होने चाहिए. ठीक उसी तरह से सुहानी का, पूर्वी का, आर्यन का, ऑल पीपल इंक्लूडिंग अस, हमारे भी जीवन में चार पहिए हैं. लेट्स कॉल इट फोर डायमेंशंस ऑफ पर्सनालिटी. एंड अनफॉर्चुनेटली आई कंडक्ट पेरेंटिंग वर्कशॉप. इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि पेरेंट्स को भी नहीं पता. पेरेंट्स एक डायमेंशन में घुसा हुआ, नंबर लाओ 98. ऐसे लगता है बच्चे को 98 नंबर लिया तो सब कुछ बेड़ा पार हो जाएगा, उसके बाद अच्छी नौकरी. अरे देर आर अदर डायमेंशन. कुछ बच्चे हंस रहे मेरी मम्मी के बारे में बोल रहे हैं. अर्णव हंस रहा है, हंस ले अर्णव. बिल्कुल मम्मी को पता चलने दो, मम्मी एक टायर पर धक्का मार रहा है. यशस्वी तो मुंह बंद कर रही है. यशस्वी मम्मी को बुला, मम्मी पापा को, जो जो पेरेंट्स आपको धक्का मारते पकड़ के इधर लाओ. आपके मम्मी पापा एक डायमेंशन पे कर रहे हैं जबकि हमें चार डायमेंशन पे बच्चे का ध्यान देना. वो चार डायमेंशन है ये: शारीरिक विकास. अगर बच्चा फिजिकली डेवलप नहीं होता, बच्चा चॉकलेट बन जाता है, बच्चा आइसक्रीम बन जाता है, धूप लगते पिघल जाता है, माँ बाप बच्चे के ऊपर छतरी लगा के चलते कि मेरा बच्चा, इसको धूल ना लग जाए, इसको धूप ना लग जाए, इसको ये ना लग जाए, आप अपने लाड़ में बच्चे को कमजोर बना रहे. 2015 में 40 बच्चे लड़के 2015 में 40 बच्चे एनडीए से ट्रेनिंग छोड़ के या तो भाग गए या उन्होंने माँ बाप ने पैसा देके छुड़वाया, भैया हमारे बच्चे को छोड़ो, हमारा बच्चा चॉकलेट बच्चा है.
तो माँ बाप का लाड बहुत अच्छा है, लेकिन माँ बाप का लाड अगर ज्यादा हो जाए तो बच्चा वीक हो जाता है, निर्णय लेने की क्षमता खत्म हो जाता है, हर बार देखता मम्मी पापा अपने लिए। तो बच्चों को अपने उम्र के मुताबिक निर्णय लेने के लिए छोड़ना, थोड़ा मिट्टी में भी खेलने दो, थोड़ा वो भी करने दो, इतना 98 के पीछे ना भागो कि बाकी पहिए छूट जाए। सो मैं लेट मी क्विकली टेल यू क्या क्या है। ये हमारा फिजिकल डेवलपमेंट, शरीर से तो बड़े हो रहे हैं लेकिन मजबूत भी तो होना चाहिए, है ना। दे शुड हैव फिजिकल एंड्योरेंस। इफ दे डोंट हैव फिजिकल एंड्योरेंस क्यों फौज में भेज रहे हो, बच्चा टूट जाएगा। सो फिजिकल डेवलपमेंट। सेकेंड डेवलपमेंट इज बुद्धि का विकास, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट। बुद्धि का मतलब, माँ बाप को एक गलती लगता है कि मेरा बच्चा 98 लाया तो बहुत बुद्धि वाला नहीं है। हिंदुस्तान का 98% इज रोट मेमोरी बेस। आपने नहीं देखा तो 3 इडियट देखना, इन्होंने इस कॉलेज में निरंतर चमत्कार पे चमत्कार किया, प्राण घटकम थुचुक थुचुक, ये है हमारा 98%। मैं भी इंजीनियर हूं, मैं भी प्राण घटकम थुचुक थुचुक वाला इंजीनियर हूं। ये प्राण घटकम थुचुक थुचुक करके आज हमारे 75% इंजीनियर्स आर नॉट एम्प्लॉयबल। टुडे आर चिल्ड्रन आर वेल इन्फॉर्म्ड बिकॉज ऑफ इंटरनेट, बट दे आर नॉट वेल फॉर्म्ड। माँ बाप एक कुम्हार की तरह होते हैं, बच्चा एक क्ले की तरह है। आपने अगर घड़ा बनाना तो आपको पहले चाक चलाना आना चाहिए, और आप एक पहिए पे चाक चला रहे हो, 98 वाला, फंडामेंटल गलती कर रहे हो। मैं अगर गलत हो तो मुझे बताना। घड़ा बनाना है तो आप एक डायमेंशन पे घड़ा बनाने की कोशिश कर रहे हो, वो भी एकेडमिक, बट देयर आर अदर डायमेंशन टू इट, मैं आगे बताऊंगा। नेक्स्ट इज भावनात्मक विकास। पुणे में मैं रहता हूं, पुणे को ऑक्सफोर्ड ऑफ द ईस्ट बोलते हैं, लेकिन पुणे इज ऑल्सो सुसाइड कैपिटल। कौन करते हैं? बच्चे, कॉलेज के स्टूडेंट्स। कोटा में कलेक्टर ने कोटा में सारे कोचिंग वाले सेंटर्स के बच्चों के पेरेंट्स को मेल किया कि आप अपने बच्चे को इंजीनियर बनाने के, IIT के इंजीनियर बनाने के चक्कर में इतना प्रेशर। कोटा में हर हफ्ते में 2-4-5 सुसाइड होते। क्यों? क्योंकि बच्चों का भावनात्मक विकास नहीं हो रहा, बच्चा स्ट्रेस हैंडल नहीं करता। माँ बाप ने फर्स्ट आने की रेस में, जब देखो शर्मा जी के बेटे को देखो, शर्मा जी की बेटी को देखो, नंबर वन आ रहा। अरे शर्मा जी की बेटी को देख देख के तो उसकी वाट लगी है। सो ये कंपैरिजन, ये जो बच्चों को कंपैरिजन करते हैं, कंपैरिजन इज स्ट्रेट इंसल्ट। आई एम ऑल्सो फादर, एंड बाय द वे आई एम ए सिंगल फादर। आई लॉस्ट माई वाइफ इन 2011 एंड माई डॉटर वॉज 12 years old, एंड आई एम ए सिंगल फादर। एंड आई प्राउडली से दैट आई एम नॉट सेइंग कि आई एम ए परफेक्ट फादर और मदर वट एवर, बट यस, दिस डायमेंशन के अवेयरनेस के कारण आई कुड हैंडल लॉट ऑफ थिंग्स बिकॉज ऑफ दैट इमोशनल लॉस। वॉट इज द पॉइंट ऑफ मेकिंग एन इंटेलेक्चुअली स्ट्रॉन्ग चाइल्ड बट इमोशनली वीक? फर्स्ट फेलियर में ही क्रैशेस। हम अपने बच्चे के ऊपर इतनी छतरी लगा देते हैं कि उसको छतरी लगा लगा के बड़ा करके शादी कर देते हैं, और शादी करके उसको वहां पे भी लगता कोई मेरे ऊपर छतरी करेगा। नो, इट कैन नॉट हैपन। द चाइल्ड हैज टू बी अलाउड टू ग्रो एंड मीट फेलियर्स एट द अर्ली स्टेज सो दैट ही कैन हैंडल फेलियर्स एट द लेटर स्टेज। अनफॉर्चुनेट व्हाट इज हैपनिंग इज टुडे वी डोंट अलाउ अ चाइल्ड टू फेल। आई विल लव यू इफ यू कम फर्स्ट। अरे ये कौन सा लव है? ये तो कंडीशनल लव है। आप मम्मी और पापा यू लव, there is no condition attached. Unfortunately, today conditions are attached. So there are issues. Mumbai mein, I think thane mein, Mumbai mein, ek 8th class ke ladke ko teacher ne thappad maar gaya. Aur wo ladka 4th floor se 9th floor mein chala ke chhalang maar ke mar gaya. And the teacher was in jail. And school ke upar bola, khidkiyon mein grills kyon nahi hai? Khidkiyon mein grills nahi hai, wo problem hai. The problem is your child is emotionally weak. टीचर को जेल में डाल दिया, थप्पड़ कैसे मार दिया? अरे हम तो पिट पिट के बदले थे। अगर कुम्हार टाइम पे हाथ नहीं लगाएगा और सिर्फ पानी डालेगा तो घड़ा का शेप नहीं आएगा। सो यू नीड टू मेक योर चाइल्ड फेलियर प्रूफ। फेलियर से घबराना नहीं है, फेलियर का सामना करना सिखाना। विंग कमांडर अभिनंदन भी तो गया था NDA के थ्रू, चला गया ना पाकिस्तान में। ही हैज टू एंड्योर दैट प्रेशर, और हम अपने बच्चों को चॉकलेट बना रहे। माई टोन इज लिटिल हार्श बिकॉज मुझे अंदर से फील महसूस होता है ये सब, एंड आई एम अ काउंसलर एंड आई फाइंड कि पेरेंट्स अपने प्यार में इतना प्यार डाल देते हैं कि बच्चा लव एंड लॉ का बैलेंस नहीं जानता, वो बाउंड्रीज नहीं सेट करते, एंड लेटर यू गेट इन टू प्रॉब्लम। सो यू विल डेफिनेटली, योर चिल्ड्रन विल बी पुट थ्रू इमोशनल रेजिलियंस, स्ट्रेस रेजिलियंस के जबरदस्त प्रैक्टिकल एप्लीकेशन मॉड्यूल, एंड यू विल हैव टू गिव अस अ फीडबैक, डू यू फाइंड एनी चेंजेस इन योर चिल्ड्रन। And one thing good is they are going to be with AFPI for 2 years. That's a long period.
And I really credit AFPI for the kind of job they're doing from the start, not after clearing the NDA return. By doing that, they can save a lot of money. Actually, by doing that, they can save a lot of money. The next is value clarity. Boys and girls with strength of character. Armed forces as duniya, as India mein ikalota organization hai, which is used as a last resort to execute the will of the nation. Prince gadhe mein gir jaye, armed forces. Amarnath mein flood aa jaye, armed forces. Hai na? Yoga mat bichana, armed forces. Matlab, Union of India ka agar last koi straw hai, wo hai Indian armed forces. Indian armed forces ke bachche, they have to be with lot of strength of character. We don't want political leaders jo bolte kuch hai, karte kuch hai. We want people with high integrity. आप जो सोचते हो, जो बोलते हो, जो करते हो, उसमें जुड़ाव. ऐसे बच्चे जिनका चरित्र स्ट्रॉन्ग, एंड वी विल डेफिनेटली पुट योर चिल्ड्रन थ्रू दोज मॉड्यूल्स, एंड दे आर नॉट थियोरेटिकल मॉड्यूल्स, दे विल बी पुट थ्रू इंप्लीमेंटेशन ऑफ दैट. एंड दो साल इज अ लॉन्ग पीरियड, एंड दिस दो साल में वो घड़े को हम आपके साथ, पापा मम्मी, स्कूल, AFPI के स्टाफ, हम सब मिलकर इस घड़े को एक मजबूत घड़ा बनाना है, जिसमें लव एंड लॉ का बैलेंस करना है. पानी ज्यादा हो गया शेप नहीं मिलेगा, आग ज्यादा हो गया तो अकड़ जाएगा. एंड योर चिल्ड्रन आर एट द प्राइम ऑफ द यूथ, दे आर टीनेजर्स, इनका पर्सनालिटी फॉर्मेशन स्टेज में, एक बार यू नो टीनेज फेज खत्म हो जाता है, अर्ली एडल्ट में दे आर ऑलरेडी स्ट्रक्चर्ड, फिर उसके बाद कॉलेज चले जाएंगे, उनका उनका एक्सपोजर लेवल बढ़ जाएगा. सो दिस इज द राइट टाइम टू एड्रेस दिस इश्यूज एंड फिक्स देम. So we and me, you, me and you know, AFPI faculty have to have constant interaction. It's a collective responsibility. It's not the responsibility of parents. It's a mat, pita, guru, devam. Mat, pita, guru, devam. That's a sequence. So mat, pita has to be included in this. Mat, pita, guru, devam. Don't expect God will come. God is big. He has got lot of things to do. So he has outsourced to mummy, papa. And so don't outsource to AFPI alone. Let's collaborate. This is our child. Our child raising is our responsibility. Ek bachche ko paida kiya, it's a 20-year-long project. From 12-year onwards, I did that alone. So you are mummy and papa. It's a 20-year project. Aur is project mein AFPI will collaborate. We want you, AFPI, faculty, everybody, you know, doing our part of the job. So this is the, you know, four dimensions of our personality, or it is like a table with four legs. This is like a table with four legs. हमारे बच्चों के चारों टांग पे आपको फोकस करना है. You know, after the death of my wife, my focus was not on intellectual, you know, academic performance. It was shifted to emotional performance. I wanted her to bounce back. So you should know ये चार टायर में कहां पे हवा कम आ रहा. We will help you. You have to help us. It will be a give and take relationship. You cannot outsource it. We want collaboration. मैं बिल्कुल बता रहा हूं, because we had some experience from the last batch where the collaboration was missing. There was a feeling, ye to outsource kar diya humne. No, don't outsource. Let's be partners. This is our child. Now, let me be a little more specific. You know, hamare ladke ladkiya, dekho, look at this. She's Tanya Shergill. You can watch her on the YouTube. You know, all these girls, you, if you get recommended, it'll be something like this. All boys also. This is not an easy journey. Definitely, this is not an easy journey. You need to develop yourself at the physical level. और ये बच्चे जो तुम लोग है ना, ये बेड में सोते रहते हो, प्रोकेस्टिनेटर, लेजी है ना, कंफर्ट जोन के अंदर बैठे हो, एसी के अंदर लेटे रहते हो, धूप में बाहर निकलते हो, यू हैव टू चेंज दैट. नाउ वेदर यू चेंज और नॉट, डेफिनेटली वी विल पुश यू थ्रू दैट. AFPI विल पुश यू थ्रू दैट. एंड AFPI ने एक फौजी को रखा हुआ है, उनको यूनिफॉर्म ही पहना के घुमाता है, और ये फौजी तुम्हारे को जीने नहीं देगा. अनुजा हंस रही है. अनुजा क्यों हंस रही है? है ना, ये बंदा तुम्हें दौड़ाएगा आपके स्कूल के साथ, AFPI के साथ में, बगल में यू नो आपका नितिन गडकरी जी का स्कूल भी है, क्या बोलते हैं, गांधी सेवा सदन. यू कैन सी द कॉन्ट्रास्ट इन द वे हमारे बच्चे चलते और उनके बच्चे चलते. हमारे बच्चे सीधे, बॉडी सीधा, कद्दा सीधा, ड्रेस स्टार्ट, बेल्ट वो, जूता पॉलिश, क्योंकि फौजी है, जूता पॉलिश नहीं करेगा, बच्चों को पॉलिश कर देंगे. हमारे बच्चों की चाल ढाल से ऐसा लगेगा देयर इज समथिंग डिफरेंट. सो डेफिनेटली, सो दिस इज द फिजिकल डायमेंशन ऑफ आवर चिल्ड्रन, फिजिकल डायमेंशन ऑफ ह्यूमन एग्जिस्टेंस. इनके एक्शन, इनका बिहेवियर, इनका यू नो इनके बोलने का तरीका, इनका एक्शन, इनका बॉडी लैंग्वेज, एवरीथिंग विल टेक केयर, एवरीथिंग विल टेक केयर. एंड आई थिंक यू नो पेरेंट्स विल कोऑपरेट विद अस, एंड द चिल्ड्रन विल ऑल्सो कोऑपरेट. यू डोंट हैव टू रेजिस्ट बेटा,
बिकॉज इफ यू रजिस्ट टूडे दो साल निकल जाएगा. वॉट इज द पॉइंट ऑफ गेटिंग आउट ऑफ AFPI आफ्टर टू ईयर्स विथ नो चेंज? देन यू मेड अ रॉन्ग चॉइस. सो वी विल डेफिनेटली मेक श्योर. उसके बाद सेकेंड फैकल्टी इज द इंटेलेक्चुअल फैकल्टी, बुद्धि, बुद्धि द अपर स्टोरी. We are different from animals because we have a larger brain. We can think, we can imagine. So, buddhi, this is the decision-making faculty of the self. Unfortunately, mummy papa ko lagta hai ki academics mein 95 liya to hamara bachcha buddhiman hai. Nahi. That's one dimension of our intelligence. There are multiple dimensions. So, I was telling you ki this is the second dimension ki other than academic. Definitely, we'll put a lot of stress on the academic performance because that's your interest also, that your children must do well academically. That's 11th, 12th mein, and also do well in the. But we will also, isi intelligence ka there are other factors, functions, and one of them is your ability to handle problems in life, age appropriate. एज के अनुरूप बच्चों ने अपनी समस्याओं को सुलझाना है और निर्णय लेना है, ना कि मम्मी पापा के पीछे कि मम्मी हरा ड्रेस पहनू या लाल ड्रेस पहनू, मम्मी आज ये करूं या वो करूं. नो, यू हैव टू टेक चार्ज ऑफ योर लाइफ. सो वी विल पुट देम थ्रू दैट. ओके, नेक्स्ट इज, सो दिस इज द डिसीशन मेकिंग फैकल्टी ऑफ द सेल्फ, जिसमें कि तर्क शक्ति, बच्चों का तर्क शक्ति, इवैल्यूएशन, तुलना करने की शक्ति, डिस्क्रिमिनेशन, जैसे सुनार सही और गलत को, सही सिक्का और गलत सिक्का को निकाल लेता है, डिसीशन मेकिंग, जजमेंट, लर्निंग, लॉट ऑफ स्किल्स, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन स्किल्स, डिस्क्रिमिनेटरी स्किल्स, क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स, क्रिएटिव, मल्टीपल थिंग. आई विल टेल यू दैट. जस्ट इमेजिन, हमारा बच्चा बड़ा तो हो जाए लेकिन उसका ब्रेन डल हो जाए तो कैसा रहेगा? बुद्धि एक चाकू की तरह है और चाकू को जितना घिसेंगे उतना मजबूत होगा. तो हम आपके बच्चों को बुद्धि के स्तर पर घिसेंगे, पहले ही बता रहा हूं पेरेंट्स, वी विल पुश योर चिल्ड्रन टू एक्सरसाइज द ब्रेन राइट फ्रॉम द बिगिनिंग. एंड उनका खुद का सेंस ऑफ राइट एंड रॉन्ग को इट हैज टू डेवलप. दे वांट टू बिकम लीडर्स, फ्यूचर लीडर्स. एंड यू कैन नॉट बिकम लीडर्स अनलेस यू कैन टेक डिसीजन. एंड सेकंड फैकल्टी विल बी एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली प्रेशराइजिंग योर चिल्ड्रन इज टू डेवलप देयर ऑथेंटिक कम्युनिकेशन स्किल. नॉट अंग्रेजी बोलना, अंग्रेजी तो एक भाषा है, भाषा एक माध्यम है अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए. तो हम भाषा पे तो जोर मारेंगे, विचार पे भी जोर मारेंगे. योर चिल्ड्रन विल बी सब्जेक्टेड टू सर्टेन डिग्री ऑफ परफॉर्मेंस प्रेशर एंड वी वॉन्ट बोथ द चिल्ड्रन एंड द पेरेंट्स टू कोऑपरेट विद अस. सो वी डेफिनेटली वॉन्ट द फर्स्ट काइंड ऑफ पीपल बोथ फॉर लाइफ एंड ऑफ कोर्स फॉर लीडरशिप रोल दैट दे आर लुकिंग फॉर. एंड इसके बीच में मैं एग्जैक्टली आपको बता रहा हूं हम क्या चीजों का डेवलपमेंट करेंगे. इफ यू वॉन्ट यू कैन नोट इट, यू कैन क्लेम कि क्यों नहीं हो रहा, होगा या नहीं होगा वो अलग बात है, हम करें अपनी तरफ से, हम जरूर कोशिश करेंगे. फर्स्ट इज हाई डिग्री ऑफ ऑब्जर्वेशनल स्किल. फ्रॉम सीइंग थिंग्स दे विल स्टार्ट ऑब्जर्विंग थिंग्स. मतलब चीजों को सिर्फ देखने की जगह चीजों को ऑब्जर्व करने का स्किल सिखाएंगे हम. नेक्स्ट इज परसेप्चुअल स्किल, दृष्टिकोण. जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि, दृष्टिकोण में परिवर्तन. हम चीजों को, वस्तुओं को, घटनाओं को उस तरह से नहीं देखते जैसे वो होता है, हम उस तरह से देखते हैं जैसे हमारा दृष्टिकोण हो. तो एक नकारात्मक दृष्टिकोण से आप एक सकारात्मक आउटपुट नहीं ला सकते. सो वी विल डेफिनेटली वर्क ऑन दैट. नेक्स्ट इज लॉजिकल थिंकिंग, एनालिटिकल स्किल्स, प्रॉब्लम सॉल्विंग, क्रिएटिव थिंकिंग, क्रिटिकल थिंकिंग छूट गया, इवैल्यूएशन स्किल्स, conflict resolution skill, discriminative skill, decision making skills, resource organizing ability, resource management. दो लेवल का, अंदर के रिसोर्स को, बुद्धि की लेवल पे अपने मन रूपी घोड़े को नियंत्रित करना, और उसके अलावा बाहर के रिसोर्सेस जो आपके पांच इंद्रियां हैं, आंख, कान, नाक, टंग, ये पांच घोड़ों को आप, अगर आपका मन रूपी घोड़ा कंट्रोल है तो बाहर के घोड़े कैसे कंट्रोल होंगे? तो यू विल फाइंड वी विल डू लॉट ऑफ माइंड मैनेजमेंट टूल्स को अप्लाई करके ये मन रूपी सिस्टम को ठीक करने में मदद करेंगे. एंड आई विल सजेस्ट ऑल पेरेंट्स टू अटेंड दोज वर्कशॉप बिकॉज इट विल हेल्प यू डायरेक्टली टू नॉट ओनली हेल्प योर चाइल्ड, टू हेल्प योर सेल्फ ऑल्सो. ट्रस्ट मी, आई एम ए काउंसलर एंड आई एम ए गुड काउंसलर, नॉट बाई ट्रेनिंग, नॉट बाई एजुकेशन. बाई एजुकेशन आई एम इंजीनियर, बट बाई एक्सपीरियंस. सो आई विल रिक्वेस्ट यू टू दैट. गोल सेटिंग, नॉट गोल सेटिंग तो ऑलरेडी कर दिया आपके बच्चों ने, आपने भी कर दिया कि एनडीए जाना है. नो, गोल सेटिंग ऐसा नहीं, स्मार्ट गोल, स्पेसिफिक, मेजरेबल, अटेनेबल, रियलिस्टिक एंड टाइम बाउंड. अनलेस देयर इज अ टाइम प्लान, अनलेस देयर इज अ स्ट्रेटजी,
यू कैन नॉट डू दैट. एनडीए रिटर्न क्लियर करके एसएसबी करेंगे 14 दिन में, दैट्स नॉट गोइंग टू हैपन. सो वी विल हैव अनदर सेशन. मैं अथर्व से रिक्वेस्ट करूंगा कि आई वांट ऑल पेरेंट्स वंस अगेन एंड वी विल गेट इनटू दिस कि व्हाट ऑल इन्वॉल्व्स इन दिस जर्नी फ्रॉम एएफपीआई के 11th स्टैंडर्ड से लेके एनडीए तक के एंट्री करने के लिए, व्हाट ऑल स्टेजेस आर देयर और किस किस स्टेज में बच्चा कहां कहां पे अटक सकता है. आई वॉन्ट ऑल चिल्ड्रंस टू बी क्लियर एंड आई विल रिक्वेस्ट ऑल पेरेंट्स टू बी क्लियर. किसी यात्रा को करना है तो हमें स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट भी पता होना चाहिए, कितना डिस्टेंस है वो भी पता होना चाहिए, हमारी कौन सी गाड़ी है ये भी पता होना चाहिए, हमारे गाड़ी के स्ट्रेंथ क्या है, हमारी गाड़ी के वीकनेस क्या है, डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए. इट्स अ जर्नी एंड वी नीड टू बी वेरी वेरी क्लियर फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग कि हमारा एंड क्या है, व्हाट आर द रिसोर्सेज रिक्वायर्ड एंड दीज रिसोर्सेज आर रिक्वायर्ड इन आवर चिल्ड्रन. बट आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी एज पेरेंट्स, as faculty, academic faculty, and as whatever domain I'm involved, to put them through that and identify the gaps. Identify the gap and let's have a very clear-cut strategy how to fill this gap. Gap hoga. Hame apne bachchon ke potential ko khod ke nikalna hai. Aur wo ye do saal mein hum karenge and we want your cooperation that bachchon ka bhi, parents ka bhi. And concentration, ekagrata ki shakti. Agar humne apne bachchon ke man ko ekagra kar diya, so a concentrated brain is like a laser beam. A concentrated brain is like a laser beam. It can cut through anything. Lekin aaj hamare mummy papa ke brain chitar bitar ho rakha, scattered hai. So if I as a father, I as a mother, I don't know how to concentrate. Main mere papa mujhe pata kya bolte the, dhyan se padho. Maine kaha kaise padhna, bakka muh chala tha thatak. Are thappad maarne se concentration badhta hai kya? बच्चे को थप्पड़ मार दे तो कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएगा. बच्चों को पकड़ के कमरे में बंद कर दो घंटे मम्मियां कर देती है तो बच्चे का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएगा. आप उसके मन रूपी घोड़े को और तेज कर रहे हो. मन को एकाग्र करना है तो मन के नेचर को समझना पड़ेगा और मन के ऊपर बुद्धि का कंट्रोल लाना पड़ेगा. मैं मन को काम वाली भाई बोलता हूं और बुद्धि को मकान मालिक के नियंत्रण में काम वाली, अ स्ट्रांग मकान मालिक अंडर इट अ सिंसियर ऑनेस्ट लॉयल काम वाली भाई. बट अगर हमारा मन ऊपर चला जाए, इंटेलेक्ट नीचे चला जाए, देन तो मन रूपी घोड़ा इज आउट ऑफ कंट्रोल. सो वी विल हैव मॉड्यूल्स ऑन दैट एंड आई वांट रिक्वेस्ट यू, अगर मेरा ऑनलाइन मॉड्यूल होता है, इवन ऑफलाइन होता है, आई विल रिक्वेस्ट यू अथर्व के पीछे पढ़ के आप लोग आना वहां पे. वी विल डेफिनेटली डू इट एंड विल मेक इट. नेक्स्ट डायमेंशन इज इमोशनल इंटेलिजेंस. इमोशनल इंटेलिजेंस भावनात्मक पहलू. हम अपने बच्चों को दबा दबा के 98% के चक्कर में इंटेलेक्चुअली तो ऊपर उठा रहे हैं एकेडमिकली, लेकिन इमोशनली शायद नीचे कर रहे हैं. आई नो ऑफ अ गर्ल हु वांटेड टू स्कोर 97-98% इन 12th एंड शी गॉट 93.72% एग्जैक्टली एंड बाय द टाइम पापा मिठाई लेके आए, दिस गर्ल कमिटेड सुसाइड. व्हाट इज द पॉइंट ऑफ हैविंग दिस काइंड ऑफ चिल्ड्रन. पुणे में एक लड़की ने इसलिए सुसाइड किया, 17 साल की लड़की ने, क्योंकि उसके पिछली दिवाली में पापा ने बोला मैं नया ड्रेस तुमको अगली दिवाली में लेके दूंगा, इस बार पैसे की कमी है. अगली दिवाली में भी पापा नहीं खरीद पाए एंड दिस गर्ल कमिट सुसाइड. दिस इज कंप्लीटली इमोशनल वल्नरेबल. नो, दिस इज नॉट द वे. फर्गुसन कॉलेज, जिस कॉलेज में मेरी बेटी ने ग्रेजुएशन किया आज से 7-8 साल पहले, वहां पे एक 19 साल का लड़का एक लड़की के पास जाता है और बोलता है तुम मेरी दोस्त बनेगी. लड़की ने बोला चल हट, हवा आने दे. दिस गाय कम्स विद अ सिकल. सिकल मतलब जिससे हम फसल काटते हैं, उससे उसको मारा. इज दिस द काइंड ऑफ चिल्ड्रन वी वांट. पुणे में डिगी में फायरिंग रेंज है आर्मी का, वहां पे एक 22 साल का लड़के को मोटरसाइकिल खरीदना था. वो कोई मॉल में काम करता था, पैसे नहीं पूरे होते, उसका मन था बहुत बढ़िया मोटरसाइकिल. उसने डीआरडीओ के एक साइंटिस्ट के 5 साल के बच्चे को उठा के डिगी के फौजी के फायरिंग रेंज में ले गया और उसके पापा को 50,000 का रैंसम तो कॉल कर दिया किसी और मोबाइल से. अभी छोटा बच्चा भी घबरा गया, वो भागना शुरू कर दिया. भागा तो बड़ा पत्थर उठा के बच्चे को मार दिया. इज दिस व्हाट वी वांट आवर चिल्ड्रन? सक्सेस एट द कॉस्ट ऑफ इमोशनल वीकनेस. So, हमें बच्चों को सक्सेस चाहिए, लेकिन वी विल ऑल्सो टेक केयर ऑफ द मीन्स अडॉप्टेड टू अचीव द सक्सेस. डज द एंड जस्टिफाई द मीन्स? अनफॉर्चुनेटली वैसा हो गया. साम दंड भेद कैसा भी करके सक्सेसफुल बन जाओ. आज हमारे समाज में बोलो कौन है सबसे प्रतिष्ठित व्यक्ति, तो जो सबसे अमीर है, चोर होगा वो, उसके पास मर्सिडीज है. नोबडी टॉक्स अबाउट वैल्यू टूडे. वैल्यूज आर नॉट वैल्यूड. And if you and me as parents, we don't value and we don't teach our children that, then we will have corrupted children. So this is the emotional dimension. Isko interpersonal dimension bolte, isko soft skills bolte, bhavnaon ki samaj, apne vicharon ke upar niyantran, empathy, dusron ke shoe mein ghusne ki samaj, social adaptability, cooperation, sense of responsibility, miljul ke, aaj hamara samaj bat raha hai.
हिंदुस्तान कहने को तो एक है लेकिन बटा हुआ है, दीमक लगा हुआ है। दैट्स नॉट द ऑर्गेनाइजेशन। जिस ऑर्गेनाइजेशन में आपके बच्चे जाना चाहते हैं वहां पे मंदिर मस्जिद गुरुद्वारा नहीं होता, वहां पे हम बोलते हैं सर्वधर्म स्थल। सर्वधर्म स्थल, मंदिर में जाओ वहां से प्रसाद ले लो, काजी के पास जाओ ईदी ले लो, गुरुद्वारे में जाओ, एक ही कैम। उस ऑर्गेनाइजेशन से मैं आया, बट इट इज वेरी पेनफुल टू सी कि बटा हुआ समाज हमारा, और हम बोलते हैं कि हिंदुस्तान एक है। हिंदुस्तान ज्योग्राफिकली एक है लेकिन इमोशनली हम बटे हुए। यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? सो हमारे बच्चों को बचपन से ही देखो, इफ आई एम ए हिंदू दैट्स माई राइट टू प्रैक्टिस, इफ यू आर ए सम अदर रिलीजन दैट्स योर राइट, एज लॉन्ग इट डज नॉट इंटरफेयर शुड नॉट मैटर। समाज में क्या हो रहा है उससे हमें मतलब नहीं है, बट हमारे घर में क्या हो रहा है और हमारे बच्चों के अंदर क्या हो रहा है, दैट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी। हम समाज शायद नहीं बदल पाए लेकिन हम अपने बच्चों को जरूर इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। वी विल डेफिनेटली टच दैट एस्पेक्ट। हमारे बच्चों को अगर ये डायमेंशन नहीं किया, वॉट इज द पॉइंट ऑफ एन इंटेलिजेंट बॉय विद अ वेरी करप्टेड हार्ट? आई होप यू अंडरस्टैंडिंग। आई एम ए मैरिज काउंसलर एंड मैं कुछ चार आईटी कंपनीज में मैरिज काउंसलिंग के लिए। हमारे बच्चे लड़के लड़कियां, बैंगलोर इज नोन एज आईटी कैपिटल ऑफ इंडिया, बैंगलोर इज अगेन नोन फॉर टू थिंग्स, सुसाइड कैपिटल ऑफ इंडिया। कौन करते? कर्नाटक के बच्चे, कर्नाटक के लोग नहीं, ये पढ़े लिखे आईटी वाले। और इट इज ऑल्सो द डिवोर्स कैपिटल ऑफ इंडिया। ये आईटी वाले ना एक बहुत बड़ा कोई कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है दुनिया का, बाहर की दुनिया का, एकदम एक कोड बनाते फटाक से सॉल्व कर देते, लेकिन अपने जीवन में अपने अंदर एक छोटा सा प्रॉब्लम आता है क्रैश हो जाते। अंदर का जीवन का कोडिंग कौन करेगा? दैट कोडिंग हैज टू बी टॉट टू अवर चिल्ड्रन एंड वील वर्क ऑन दैट। और इसमें हम किस डोमेन में काम करेंगे? हम चार डोमेन में काम करेंगे। वन, हमारे बच्चों को अपने स्ट्रेंथ एंड वीकनेस का सही समझ होना चाहिए, सेल्फ अवेयरनेस। जो बच्चा खुद को ही नहीं समझता वो दूसरों को क्या समझेगा? कैन यू लीड अदर्स इफ यू कैन नॉट लीड योरसेल्फ? क्या आप दूसरों का नेतृत्व कर सकते हो अगर आप खुद को लीड नहीं कर सकते हो? तो हम अपने बच्चों को अपने आप से जोड़ने का अटेम्प्ट करेंगे, अपने बच्चों को खुद से। आज इंटरनेट की दुनिया में वी आर सो कनेक्टेड टू द वर्ल्ड आउटसाइड दैट वी आर कंप्लीटली डिसकनेक्टेड विद द वर्ल्ड इनसाइड। वी विल कनेक्ट आवर चिल्ड्रन टू देयर ओन वर्ल्ड इनसाइड। What's happening within them, that affects what's happening outside them. अगर parents समझ में आ रहा तो I'll request you to raise that. In fact, these modules are not only for children, it is also for we parents. We will definitely work on this. Next is self-regulation. एक बार आपको अपने विचारों के घोड़े के बारे में समझ में आ रहा है तो इस घोड़े को नियंत्रित भी करना है। मुझे गुस्सा आ रहा है लेकिन गुस्सा किस हद तक दिखाना है, मुझे रोना आ रहा है किस भावनाओं में नियंत्रण, it is called emotional self-regulation. अब ये कैसे करेंगे? As we move further, अभी तो यहां पे नहीं कवर कर पाऊंगा, but we'll definitely, we are not making tall claim, we will do it. Emotional self-regulation. Next is internal motivation. जिस ऑर्गेनाइजेशन में ये जाना चाहते हैं, they cannot become a kickstart, they have to become self-start. बच्चों लोगों को self-start समझ में आता हो तो हाथ खड़ा करो। तुम्हें सानिका, तुझे मम्मी पापा ने लात मारने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। मम्मी पापा आर मोटिवेटिंग फैक्टर्स, बट उनके लात से तुम्हें स्टार्ट नहीं होना। तुम्हें कैसे स्टार्ट होना बेटा? सेल्फ स्टार्ट। ये लक्ष्य को पाना तुम्हारी भी जिम्मेवारी है। तुम्हारे मम्मी पापा ने तुम्हें टेबल दिया, चेयर दिया, लाइट दिया, फैन दिया, एकेडमी को पैसा दिया है, दे आर पुटिंग एवरी रिसोर्स। नाउ यू हैव टू पुट योर रिसोर्स एंड योर रिसोर्स इज ऑल चिल्ड्रन। वी एक्सपेक्ट यू टू बी इंटरनली मोटिवेटेड, वी एक्सपेक्ट यू टू नो फ्रॉम द स्टार्ट कि AFPI कुछ भी कर ले, तुम्हारे मम्मी पापा कितना भी फीस दे दे, अगर तुम काम करना नहीं चाहते, दिस गोल कैन नॉट बी अचीव्ड। सो वी वांट यू टू बी इंटरनली मोटिवेटेड, नॉट किक स्टार्ट। बाय दैट व्हाट आई मीन इज वी विल हैव अ टाइम प्लान, नॉट अ वेरी रिजिड टाइम प्लान, अ वेरी फ्लेक्सिबल, बट वी एक्सपेक्ट यू टू फॉलो दैट एंड पेरेंट्स विल एक्सपेक्ट यू टू कोऑपरेट विद अस। वी विल डेफिनेटली डू व्हाटएवर वी वांट टू डू, है ना? सो इंटरनली मोटिवेटेड, सेल्फ स्टार्ट, खुद को प्रेरित करो। जो आदमी खुद को प्रेरित नहीं कर सकता वो क्या इंडिया में जाके लीडर बनके दूसरों को प्रेरित करेगा? गणेश बाबू हैज टू मोटिवेट गणेश बाबू फर्स्ट बिफोर गणेश बाबू मोटिवेट दिस यंग चिल्ड्रन। किस मुंह से उनके सामने जाऊंगा व्हेन आई एम माइसेल्फ अ किक स्टार्ट, और किस मुंह से तुम एनडीए में जाओगे व्हेन यू आर अ किक स्टार्ट? यू हैव टू बी सेल्फ स्टार्ट एंड वी विल हेल्प यू आइडेंटिफाई दैट स्विच और उसको दबाना। एंड द स्विच इज, मैं अभी बताया तो क्या है, जब मन के ऊपर बुद्धि का कंट्रोल आ जाएगा तो तुम्हारा विल पावर बढ़ जाएगा। जब मन को खुला छोड़ दोगे, जब मन को खुला छोड़ दोगे तो तुम्हारा सेल्फ कंट्रोल नीचे चला जाएगा, तुम्हारा मोटिवेशन नीचे चला जाएगा। ये मन है, इस पूरी यात्रा में ये मन तुम्हें 50 बार बोलेगा अरे यार इसमें तो बड़ा मेहनत है। यस, मेहनत है। अपने मन को बोलो काम करो। ये मन काम वाली बाई है, वो काम नहीं करना चाहता,
शी लाइक्स टू वर्क ऑन प्लेजर प्रिंसिपल, उसको लात मारना सिखाएंगे, लात मार के मन को बुद्धि के अंडर में लाएंगे. द पार्ट ऑफ द ब्रेन, द पार्ट ऑफ द ब्रेन दैट हैज सेट द गोल इज डिफरेंट फ्रॉम द पार्ट ऑफ द ब्रेन दैट्स गोइंग टू एग्जीक्यूट इट. समझ में आया क्या बोल रहा हूं? आपके ब्रेन में यूं समझ लो दो पार्ट है, गोल सेट करने वाला पार्ट और गोल को अचीव करने के लिए जो एफर्ट लगाने वाला पार्ट, दे आर सेपरेट, वी नीड टू अलाइन देम. ऐसा ना हो कि मकान मालिक इंटेलिजेंस ने तो बोल दिया गोल सेट, काम वाली भाई काम ही नहीं कर रही. विल वर्क ऑन दैट. नेक्स्ट इज सोशल अवेयरनेस. मेरा व्यवहार दूसरे को किस प्रकार प्रभावित करता है? जब मैं ऐसे बोलूं तो अगला व्यक्ति कैसे समझेगा? आई एम ए रिलेशनशिप काउंसलर. मेनी टाइम्स व्हाट वी स्पीक इज नॉट इज राइट. हम जो बोलते हैं वो सही है, लेकिन हम जैसा बोलते हैं वो गलत हो जाता है. मेनी टाइम्स रिश्तों में छोटी छोटी बातों को हम पकड़ के उसको मैग्निफाई कर देते हैं. वी आर नॉट पार्ट ऑफ द सॉल्यूशन, वी आर द प्रॉब्लम. तो हमें अपने बच्चों को प्रॉब्लम ओरिएंटेड नहीं बनाना है, हमने अपने बच्चों को सॉल्यूशन ओरिएंटेड बनाना है. और इसमें हमें दूसरों की समझ चाहिए, हमें अपने व्यवहार का प्रभाव दूसरे पे कैसे पड़ेगा इसकी समझ चाहिए. एंड वी विल डेफिनेटली वर्क ऑन दैट, वी हैव मॉड्यूल्स फॉर दैट. एंड नेक्स्ट इज सोशल रेगुलेशन. अगर मम्मी को गुस्सा आ रहा है तो सानिका भी उसी टाइम गुस्से में बोलेगी तो मम्मी भड़क जाएगी, पिट जाएगी. अगर आपको पापा से 2000 रुपए निकालने पिकनिक के लिए, तो आपको पहले पापा को पटाके कनेक्ट करना पड़ेगा. दादागिरी करोगे तो पापा पिच्छू में लात मारेंगे. मतलब दूसरे व्यक्ति को समझ कर अपने व्यवहार को उसके अनुरूप ढाल पाने की क्षमता, इसे हमने अपने बच्चों में भी पैदा करना. बहुत सारे पेरेंट्स को लग रहा है, अरे सर ये बात पहले पता होता तो मेरा पिछला वाला झगड़ा नहीं होता. क्योंकि हम सब, हमारे मम्मी पापा सब जो है ना अर्जुन है, अर्जुन तीर चलाते, पहले पापा छोटा तीर चलाते, मम्मी बड़ा कर करके फिर एकदम वर्ल्ड वार हो जाता है. कितने बच्चों ने देखा मम्मी पापा का वर्ल्ड वार? हाथ खड़ा करो. अभी तो बच्चे हाथ खड़ा नहीं करेंगे क्योंकि पापा पीट देंगे. देखो कुछ लोगों ने हाथ खड़ा कर दिया, सानिका ने भी कर दिया, फिर नहीं सानिका नहीं आर्यन ने. So we will do social regulation, मतलब समाज में अपने व्यवहार को किस तरह से मॉडिफाई करना है. हमें अपने व्यक्तित्व को पानी की तरह बनाना, फ्लेक्सिबल, पानी की तरह जिस बर्तन में डाल दो उस तरह से ढल जाता है, ना कि आइस की तरह. आइस क्या होता है? वो सख्त हो जाता है. हमें अपने व्यक्तित्व में लचीलापन लाना है. इट इज कॉल्ड फ्लेक्सिबिलिटी इन माई बिहेवियर, इन माई थिंकिंग, इन माई इमोशंस. शरीर में भी फ्लेक्सिबिलिटी, बुद्धि से भी फ्लेक्सिबल, विचारों से, भावनाओं से भी फ्लेक्सिबल, एंड वैल्यू क्लैरिटी. तो वी विल डेफिनेटली वर्क ऑन दैट. एंड द लास्ट इज वैल्यू क्लैरिटी. यू नो टुडे अनफॉर्चुनेटली वैल्यूज आर नॉट वैल्यूड. आज हमारा सक्सेस का पैमाना मेटीरियल सक्सेस पे आ गया है ना. जैसे मेरे पास ये कप है, टुडे द कप हैज बिकम मोर इंपॉर्टेंट देन द कॉफी. टुडे The cup has become more important than the coffee. इसीलिए हमारे वो beauty product बिकता है. भले मेरी साड़ी तेरी साड़ी से सफेद कैसे, काली कैसे, गोरा स्किन काला, what are they doing? ये external में फंस गए हम लोग. मेरा कप ये वाला, आपका कप महंगा तो आप बढ़िया. No, the cup, we have to understand the purpose of the cup. The purpose of the cup is to hold the coffee. What we want is coffee, not the cup. So the cup should not define the quality of coffee. एंड कभी कभी हम बेहतर कप के चक्कर में, शायद कप तो बेहतर हो जाता बट देयर इज नो कॉफी लेफ्ट. सो लेट्स अंडरस्टैंड, हमारे बच्चों को सक्सेस का एक सही डेफिनेशन सिखाना बहुत जरूरी है. सक्सेस इज नॉट ओनली एट द लेवल ऑफ मेटीरियल सक्सेस, कि पैसा खूब कमाओ, 6 लाख कमाओ तो सक्सेसफुल. मेटीरियल सक्सेस इज वन डायमेंशन बिकॉज इट गिव्स यू द कप, बट यू शुड हैव द कॉफी विद इन. सो देयर आर प्रोफेशनल सक्सेस, फैमिली पर्सनल लाइफ का सक्सेस, हेल्थ का सक्सेस, वैल्यूज का सक्सेस, सोशल लाइफ का सक्सेस. वरना बढ़िया कप होगा, पीछे कुछ नहीं होगा. दैट्स नॉट द डेफिनेशन ऑफ सक्सेस, है ना. आपके एक हमारे, हमें अपने बच्चों को और हमें भी समझना चाहिए, हमारा जीवन एक यात्रा है बिटवीन टू लेटर्स, लेटर बी एंड लेटर डी. बी स्टैंड फॉर बर्थ, डी स्टैंड फॉर डेथ. और ये सत्य है कि आप सक्सेसफुल हो या ना हो, हम सबका एंड जर्नी इज डी, डेथ. इसके बीच में वेरियस स्टेजेस, इसके बीच में वेरियस स्टेजेस. आप AC 2 में जा रहे हो, दूसरा बंदा AC 1 में जा रहा है, कोई फ्लाइट से जा रहा है,
कोई सेकंड क्लास से जा रहा है, कोई जनरल क्लास से, बट हम सब जा रहे हैं उसी 4x6 के गड्ढे में. इफ दैट इज द अल्टीमेट ट्रूथ, देन व्हाई दिस मटेरियल सक्सेस इज सो हाई? क्या आप AC2 का सीट को लेके गड्ढे में जाओगे? नो यू विल नॉट. हमारी जर्नी है, कोई तेज पहुंच जाएगा, कोई जल्दी. वुड यू लाइक टू रीच द एंड पॉइंट डेथ फास्टर? सो व्हाई आर यू सो हरिंग फॉर सक्सेस? देयर इज अ जेस्टेशन पीरियड. बीज बोने और बीज फसल काटने के बीच में जेस्टेशन पीरियड है. आज हमारे बच्चे और हम लोग सब शॉर्टकट चाहते, तो शॉर्टकट लेके डेथ तक भी पहुंच जाते जल्दी. हाउ मेनी ऑफ यू वांट टू अचीव द फाइनल लाइफ का गोल फास्ट? दैट्स डेथ. नोबडी वांट्स इट. तो व्हाई डू यू वांट सक्सेस सो फास्ट? व्हाई डोंट यू पुट द एफर्ट? डेथ को पीछे धकेलो, सक्सेस को आगे. ज्यादा जल्दी चलेगा तो जल्दी पहुंच जाएंगे. सो लेट्स देयर बी अ बैलेंस इन दैट. आई डोंट नो क्या समझ में आ रहा है. सो वी नीड टू क्रिएट दैट बैलेंस इन आवर चिल्ड्रन, एंड वी कैन ओनली डू इट व्हेन वी आर अवेयर आवरसेल्फ. अदरवाइज हम बच्चों को अननेसेसरी धक्का मारते हैं. कभी कभी तो हम माँ बाप अपने टाइम में हमने पढ़ाई नहीं किया और हमने अपने पूरे फेलियर्स को बच्चे के ऊपर थोप देते हैं. भैया अब तू करेगी मेरे लिए. क्यों करेगी भैया? आपने क्यों नहीं किया? आपने क्यों नहीं किया? आपका मार्कशीट लाओ फिर बात करो मुझसे. सानिका हंस रही, बोला ये सही बोला. सो हमने अपने बच्चों को एक सही वैल्यू सिस्टम देना पड़ेगा, वरना ये पढ़े लिखे राक्षस बन जाएंगे. और हमारे समाज में पढ़े लिखे राक्षस ऑलरेडी है. अच्छा पढ़ाई, पुअर वैल्यू सिस्टम, ये साला पूरा वैगन बेच देंगे. अगर पढ़ाई कम है और खराब है तो कम से कम ब्रेड ही चुराएंगे. मतलब इंटेलेक्चुअली लो बट वैल्यू खराब, इनकी औकात ब्रेड चुराने की है. लेकिन इंटेलेक्चुअली हाई, वैल्यू खराब, ये पूरा वैगन बेच देंगे, किडनी खोल के निकाल लेंगे. क्योंकि ये इंटेलिजेंट है, वैल्यू नहीं है. आई डोंट नो पेरेंट्स को समझ में आ रहा है नहीं आ रहा. तो इसमें वी विल डू लॉट ऑफ वर्क ऑन दैट थ्रू वेरियस मॉडल. व्हाट आर एथिकल वैल्यूज, फैमिली वैल्यूज, प्रोफेशनल वैल्यूज, सोशल वैल्यूज, कल्चरल वैल्यूज, स्पिरिचुअल वैल्यू. और यहाँ पे इनको ये यहाँ पे प्रोफेशनल वैल्यू की जगह यहाँ पे ये स्टूडेंट्स के वैल्यू है. अगर ये बच्चे स्टूडेंट्स है तो स्टूडेंट्स के कुछ जीवन मूल्य होने चाहिए. अगर उन मूल्यों के साथ अगर AFPM आए तो दे विल परफॉर्म. लेकिन अगर ये शॉर्टकट देखते हैं, ये मेहनत नहीं करना चाहते, ये टिकटॉक करते रहते हैं, यूट्यूब करते रहते हैं, ये पिंकी के पीछे घूमते रहते हैं, तो ये फोकस नहीं कर पाएंगे. सो अगर ये स्टूडेंट्स है तो स्टूडेंट्स के कुछ मूल्य होते हैं, उन मूल्यों पर इनको चढ़ाएंगे. धीरे धीरे परिवार के मूल्य, प्रोफेशन के मूल्य, फौज के मूल्य, एवरी ऑर्गेनाइजेशन एज ए कोर वैल्यूज विल वर्क. मेक श्योर कि उनको शुरू से फाउंडेशन पे उसको इंटीग्रेट करेंगे. सो दिस जर्नी फॉर योर चिल्ड्रन इज गोइंग टू बी डिमांडिंग, बट डेफिनेटली हेल्प यू. बिकॉज इन बच्चों को शुरू से ही हम SWOT एनालिसिस पर डाल देंगे कि मेरे इन चारों लेवल पे, मेरे इन चारों लेवल पे क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है. एंड वी विल, यू नो, यू विल गेट ए फीडबैक ऑल्सो एकेडमिक लेवल पे, फिजिकल लेवल पे, इंटेलेक्चुअल लेवल पे. और उस गैप को हम देखेंगे, इसको कैसे भरना है. भरने में वी वॉन्ट योर कोऑपरेशन, पेरेंट्स का, बच्चों का, फैकल्टी. डेफिनेटली दे विल डू, आई विल डू माई पार्ट. एंड इनको जो स्ट्रेंथ एंड वीकनेस है, मैं आज पेरेंट्स को बता रहा हूं, इन बच्चों का स्ट्रेंथ एंड वीकनेस सिर्फ पढ़ाई पर मत देखना. ये देखो बच्चों का फिजिकल स्ट्रेंथ क्या है, क्या इनमें एंड्योरेंस है, क्या इनके अंदर एफोर्ट टॉलरेंस है, क्या स्ट्रेस हैंडलिंग है, क्या ये चॉकलेट तो नहीं मांगे, चॉकलेट होते ना, चॉकलेट पिघल जाते हैं, आइसक्रीम, ये बच्चे आइसक्रीम तो नहीं है. ज्यादा प्यार इतना ना दे दो कि बच्चे आइसक्रीम बन जाए, धूप में पिघल जाए. सो वी हैव टू मेक देम स्ट्रांग. सेकंड, वी हैव टू सी कि इंटेलेक्चुअली हमारा बच्चा डब्बा तो नहीं है. हमें बच्चे को डब्बा नहीं, हमें चाकू को तेज करना है. और इसको 98% से नहीं लाना, इनके आई टोल्ड यू सर्टन डायमेंशन आर, वी हैव टू मेक श्योर, वी हैव टू मॉनिटर दैट. एज पेरेंट्स इट्स योर रेस्पॉन्सिबिलिटी टू मॉनिटर इट. As far as AFPI, we will do it our part. Next is भावनात्मक स्ट्रेंथ में हमें इसे ऊपर करके इसे नीचे नहीं करना. हमें अपने बच्चों को ऐसा बनाना कि साले अगर इनको जमीन में डाल दिया, चार टुकड़े हो गए तो चार दोबारा खड़े हो जाना चाहिए. इतने मजबूत है ना, जैसे विंग कमांडर अभिनंदन है, अरुणिमा सिन्हा, उसका ट्रेन में टांग ही कट गया था. टांग कट गया और वो बोलती है मैं एवरेस्ट चढ़ूंगी, और 7 पहाड़ियों को चढ़ गए. कितनों ने देखा आपको? There are so many examples. We want our children to be emotionally strong. Not वो छुई मुई, टच मी नॉट, चॉकलेट कही के. नेक्स्ट इज वैल्यू क्लैरिटी. हमें अपने बच्चों को चोर उच्चक्का बना के सक्सेसफुल नहीं बनाना. हमें अपने बच्चे को सक्सेसफुल बनाना है, लेकिन जीवन मूल्यों के आधार पर. बिल्कुल, दे वॉन्ट टू, दे शुड गेट द बेस्ट ऑफ, बट दे शुड टेक द राइट मीन्स. वरना नहीं तो DRDO को बच्चे को किडनैप कर लेंगे हमारे बच्चे सक्सेस के लिए. दैट्स नॉट द वे. आई डोंट नो इफ आई एम मेकिंग सेंस, है ना. सो दीज आर द थिंग दैट यू आर गोइंग टू डू. अभी मैं, क्योंकि मेरा सेशन लंबा हो गया है,
जो सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड इंटरव्यू है इसके बारे में मैं अभी नहीं बोलूंगा, आई विल टेक ए सेपरेट सेशन एंड आई वांट ऑल पेरेंट्स टू अटेंड जो इस बार मिस हुए, आई विल टेल बच्चों लोग आपस में बोलो पेरेंट्स को टू अटेंड दैट, बिकॉज इस सर्विस सिलेक्शन बोर्ड में ये जो इंटरव्यू है ये इट्स नॉट गोइंग टू बी वेरी इजी, आई विल नॉट से डिफिकल्ट, इनफैक्ट एक चीज मैं आपको पेरेंट्स को भी बच्चों को बताता हूँ, द बेस्ट एंट्री इज एनडीए इन 10+2 TS, बिकॉज यहाँ पे बच्चों का एज है कम, ये बच्चे तो अभी साला मम्मी पापा की उनका पूंछ आपके हाथ में अभी भी है, देयर पर्सनालिटी स्टिल नॉट फुली डेवलप, दे आर स्टिल इन द फेज ऑफ डेवलपमेंट अर्ली एडोलसेंस लेट एडोलसेंस में, लेकिन अगर ये 3-4 साल अगर ना तो बच्चों की पुछड़ी ना ये बदमाश बन जाएंगे, तो हमें इनकी पूंछ जब पकड़ में आ रहा ना वही इनको ठीक करना है, एंड दिस सिलेक्शन इज ए पर्सनालिटी बेस्ड सिलेक्शन, दिस सिलेक्शन ये जो इतने लोग बैठे हुए हैं, द हाइएस्ट रैंक ऑफ द ऑल्सो हु इज सिटिंग हियर इज ए मेजर जनरल, मेजर जनरल बोलने से उनके कार में दोस्त आ रहा है, हमारे बच्चों को दोस्त आ मिलेगा ट्रेनिंग के बाद, उनके कार में दोस्त आ रहे इतने बड़े हैं वो, सो ये हमारे बच्चे ने बेवकूफ नहीं बना सकते, लेकिन हमारे बच्चे क्या दिखा सकते हैं, एक मजबूत बच्चा फिजिकली, इंटेलेक्चुअली शार्प बच्चा, भावनात्मक स्तर में स्थिरता, ना सक्सेस में हाई होता है ना फेलियर में, इमोशनल स्टेबिलिटी और एक वैल्यू क्लैरिटी, फिर देखते कौन सा SSB जो हमारे बच्चों को नहीं लेगा, एक हर साल नहीं 45 हर साल पैदा होंगे, बिल्कुल हो सकता है, इट इज पॉसिबल, आई एम टेलिंग यू, मैं एक और सीक्रेट अपने बारे में बताऊं, अभी नहीं बताऊंगा लास्ट में बताना, कोई बच्चा पूछना सर एक सीक्रेट क्या, मैं अपने बारे में एक सीक्रेट बताऊं, फिर आप बोलोगे अरे बाबू सर कर सकते तो हम भी कर सकते, पहले बता दी तो आप लोग वीडियो छोड़ के भाग जाओगे, पेरेंट्स के सामने बताऊंगा, सो हमारे बच्चे ये आपने मम्मी पापा भाई बहन सब लोगों ने आपको डिसाइड किया, ये क्लास में बैठा हुआ है, देयर इज अ लार्जर एम, योर एम इज नॉट टू क्लियर जस्ट 11th, योर एम इज नॉट टू क्लियर जस्ट 12th, यू हैव अ लार्जर एम, यू वांट टू गेट रेकमेंडेड बाय दीज पीपल, इन तीनों लोगों को साइकोलॉजिस्ट जीटी और इंटरव्यू को लगना चाहिए कि सानिका इज द काइंड ऑफ गर्ल दैट यू आर लुकिंग फॉर, फिजिकली स्ट्रांग, इंटेलेक्चुअली स्ट्रांग, इमोशनली स्ट्रांग एंड वैल्यू क्लैरिटी, all I'm only taking Sanika's name, Aryan hai, Yashasvi hai, everybody, Rudrani, and this cannot happen by this, hey bhagwan mujhe officer bana do, saap ko doodh pila dunga, 3 idiot ki tarah, saap ko doodh pila ke nahi hoga, ichha hai officer banne ki, ichha se nahi banoge, ichha shakti chahiye, ichha hai, ichha shakti kahan se laoge, so please come to AFPI with ichha shakti, bachchon mein bhi, पेरेंट्स में भी, AFPI का फैकल्टी, AFPI वे इंश्योर, आई विल इंश्योर माय पार्ट, सो डोंट कम विथ ओनली इच्छा सांप को दूध पिला दूंगा, हे भगवान मुझे ऑफिसर बना दो मैं फूक मार दूंगा तारे तोड़ दूंगा, नहीं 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 नहीं, एक्शन करना पड़ेगा भैया, आपको एक्शन करना पड़ेगा बच्चों, पहले दिन बता रहा हूं एक्शन करना पड़ेगा, बिकॉज आप भी इस दीदी की तरह अगर बनना है ऑफिसर, है ना, क्या नाम है इसका, नाम भूल गया, वॉट एवर, तो देर इज अ लॉन्ग वे टू गो, यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस पाथ, है ना, आपने एक निर्णय ले लिया, दैट्स व्हाई आप AFPI में आ गए हो, आप UPSC के थ्रू, NDA के थ्रू भी जा सकते हो, TS 10+2 TS के थ्रू भी जा सकते हो, अगर रिटर्न क्लियर हो गए तो आप SSB जाओगे, अगर यहाँ पे आपको जो भी परसेंटेज कट ऑफ से ऊपर आ गए तो SSB इंटरव्यू चले जाओगे, SSB इंटरव्यू में स्टेज 1 होता है, उसके बाद साइकोलॉजिकल टेस्ट, GTO और इंटरव्यू होता है, ये तीनों टेस्ट है, आई वॉज अ GTO, उसके बाद कॉन्फ्रेंस होता है, कॉन्फ्रेंस भी क्लियर हो गए तो मेडिकल होता है, बहुत सारे बच्चे मेडिकल में उड़ जाते हैं, साला हार्ट में छेद, इधर छेद, उधर छेद, पता नहीं क्या है, और वो भी हो गया तो मेरिट लिस्ट में आना पड़ता है, लड़के वार्निंग, साला तुम लोगों को तो लड़कियां यही उड़ा देंगी, ये रिटर्न में, ये जो लड़कियां बैठी ना चुपचाप से, ये तुम्हारे को बहुत टाइट कंपटीशन देने वाले, और उसके बाद मेरिट में आ गए तब जाके ट्रेनिंग के लिए जाओगे, 4 साल 3 साल NDA में, फिर एयरफोर्स अकेडमी, नेवल अकेडमी, IMA में, और वो भी कर लिया 4 साल, तब जाके POP, तब जाके आपको 2 स्टार्स ऑन दी, ये जर्नी बहुत लंबा है मेरे बच्चों एंड पेरेंट्स, एंड हमें पुणे से दिल्ली जाना है तो हमें इस जर्नी को समझना पड़ेगा, कहां कहां पे किस स्पीड से जाना है, कहां पे ब्रेक लग रहा है, और मेरा रोल AFPI में, मेरा रोल इस पार्ट में, मेरा रोल इसमें नहीं है, बट मैं जो करूंगा उसमें यहां पे मदद मिलेगा, बिकॉज कॉन्सेंट्रेशन, एफर्ट, टॉलरेंस, वो सब में, सो इवन दो आई एम स्पेसिफिकली हियर, बट वॉट एवर आई एम डूइंग इट विल हेल्प यू अक्रॉस, एंड आई एम श्योर जो भी मैं बोल रहा हूं, आई कैन फील द वे पेरेंट्स का बॉडी लैंग्वेज है, इट इज मेकिंग सेंस टू यू, आई कैन सी फ्रॉम योर बॉडी लैंग्वेज, एंड सम ऑफ द पेरेंट्स आर नॉडिंग देयर हेड, आई कैन फील दैट, एंड हमारा अगर हर साल रेकमेंड हुआ है, एंड मेनी ऑफ देम, मेनी मोर, दे हैव गॉन थ्रू दिस जर्नी, दे हैव गॉन थ्रू दिस जर्नी, एंड आवर चिल्ड्रन हैव टू नाउ गो थ्रू दिस जर्नी, तो मैं इसके ऊपर कंप्लीटली एक प्रेजेंटेशन सेपरेट लूंगा, एंड आई विल रिक्वेस्ट यू जब भी पेरेंट्स को सहूलियत हो,
एंड अथर्व कैन प्लान इट एंड आई विल डू इट. उसका पर्पस यह है कि नॉट ओनली द स्टूडेंट शुड बी क्लियर, इस ऑर्गेनाइजेशन में आयो, यू हैव नॉट जस्ट कम फॉर 11th, 12th, यू कम फॉर लार्जर, नॉट एवन रिटर्न, दिस अ लार्जर गोल. तो हमें पुणे से, मैं पुणे से कन्याकुमारी से ले जाना है, तो हमें पता होना चाहिए कि भैया इसको हमारे पास कितना टाइम है, कितना डिस्टेंस है, हमारी गाड़ी की कैपेसिटी कितनी है. कहीं ऐसा तो नहीं कि हम नैनो लेके घूम रहे हो या ऑटो लेके जा रहे हो, हमें अपने गाड़ी को सर्विसिंग करके जरा इंजन विंजन मजबूत करना है और हमारा ना लाइसेंस वाइसेंस ठीक करना है और हमें देखना है कि कब कब किस स्टेज में हमें कहां तक पहुंचना है. बिकॉज अनलेस यू हैव एक्शन प्लान, यू सिंपली हैव अ ड्रीम, अ ड्रीम विदाउट एक्शन प्लान. So we don't need to dream only without action plan. We need to have a dream with clear cut action plan. And I want the parents should be part of this. That's my request. Because last time we had trouble. Because the parents thought, ये तो पूरे हमारे AFPI करेगा. And last time we had a problem, COVID भी था. तो COVID में बच्चे screen off कर देंगे. पता भी नहीं चल, कुछ बच्चे breakfast खा रहे. Screen में सामने बनियन में बैठे हुए. Now that's very bad. मतलब वो सब चीजों को मॉनिटर, अनफॉर्चुनेटली दैट टाइम कोविड था, फॉर्चुनेटली वी डोंट हैव कोविड, बट वी वांट योर कोऑपरेशन पेरेंट्स एंड आई विल डेफिनेटली यू नो सीक योर कोऑपरेशन एंड एक्सपेक्ट दिस टाइम. सो ऑल मिस्टेक दैट हैपेंड फ्रॉम आवर साइड एंड ऑल मिस्टेक दैट हैपेंड फॉर अदर साइड वी विल कलेक्टिवली आइडेंटिफाई एंड जड़ से उसको निकालना है एंड इसमें डेफिनेटली वी सीक योर कोऑपरेशन पेरेंट्स. मैं बच्चों से ज्यादा पेरेंट्स को एड्रेस कर रहा हूँ एंड इसके अलावा दिस इज माई नंबर. अगर आपको लगता है कि दिस मॉड्यूल इज useful और आपको लगता है किसी और स्कूल में चाहिए तो यू कैन शेयर माई नंबर एंड देयर यू नो प्रिंसिपल ऑब्लिक जो भी डायरेक्टर दे कैन कॉन्टेक्ट मी. माई मोबाइल नंबर इज 9090099035. दे डोंट हैव टू कॉन्टेक्ट मी फॉर SSB. अगर उनके बच्चों का SSB इंटरेस्ट नहीं है बट दे हैव टू कॉन्टेक्ट मी फॉर दिस कार का बैलेंसिंग टेबल ऑफ लाइफ को ठीक करने के लिए. एंड है ना, उसके अलावा अगर आपको चाहिए तो अनअकैडमी भी इट इज अवेलेबल. सो आई हैव फिनिश्ड. Now I'll unmute from here, and if parents have anything to ask, I will definitely try to answer. Take a second. Yeah, I have opened it. आप लोग अपने mic को on. Yes, students as well as parents, if you have any questions, you can ask. क्वेश्चन होंगे ना भी हो तो आई रिक्वेस्ट सम पेरेंट्स टू यू नो रिक्वेस्ट यू टू राजेश. राजेश सर, व्हाट आर सम फीडबैक सर? या गुड मॉर्निंग सर. गुड मॉर्निंग सर. या एक्चुअली दिस इज द व्हाट वी आर गोइंग टू एक्सपेक्ट. रियली यू प्रेजेंट इट वेल सर. व्हाट आई सी इज नॉट जस्ट प्रेजेंटेशन सर. व्हाट आई सी इज द approach what we are going looking forward for this sir. And really what we find now in this couple of years that was vital for our children's and due to this pandemic we lost some time. Absolutely. But still we have our time and we expect a lot of now as we join this what we understand a desire is there for children as well. Absolutely, sir. But how it transform into commitment? Correct, sir. That we need to see. Correct. We find it there is a lack of commitment. Absolutely. In all the children. They have desire to do. Yes. But, we have to mold them and to find their commitment and let them capable of taking what you Absolutely. Present in a proper way. Absolutely, sir. So Absolutely. Let us now. It depends on them as well. We Absolutely. Expect. Yes, sir. We have selected the right institutes. And really, we will definitely, from parents' point of view, we will also try our best to sure, sir. In a right perspective. Absolutely. Sir, Rajesh sir, आपने जो बात बोला, this is very true because हमारे जो, since I am into multiple level of training, I am going to engineering college, ये जो हमारे आज के बच्चे हैं, many of them are not given the board के exam. मतलब उनको वैसे ही पास कर दिया था. Yes. तो मतलब जो बोर्ड का प्रेशर आता, तो बच्चे have not felt it. तो वो 11, 12 ही ऐसे निकल गए. So, and when they have come to college and suddenly jo offline mein aata, they are not able to cope up. So there is a challenge emotional. So I'm sure hamare bhi bachche jo unhone work from home, ye apna online padhai kiya, they have gone through that emotional trauma. And one COVID ka, bachchon se bahar nahi gaye, their social interaction is reduced. They have not gone through that proper test. And it has actually affected our
self. So that drive, and this is an observation, not only ye, I'm sure aapke bachchon ko bhi jab aap compare karoge to you can feel the drive missing because of that COVID, and we have to overcome that. Yes, definitely. It's my personal experience, because whatever the online experience, online exams were there or online teaching, parents were not 100% involved in that. And what teachers were expecting, that it is going all well. It's actually, sir, even teachers ka bhi bahut mushkil hai, because we are not used to the online platform. Phir technical issues, phir wo bachche screen band kar denge. Meri sister teacher thi, uske class mein koi Amir Khan likha aaya, koi Sunny Leone likha aaya. Matlab, what do you do with that children? Matlab, yes. Platform, apna naam bhi bachche ulta pulta likhe baithe hue hai. Video off kar denge, khana kha rahe, online mein aa jayenge, but they are physically not present. So it was very difficult to control. And yes, these are young children. How do we handle that? So online platform definitely helped. It has its advantage. Like I'm conducting this class from Pune. So this is definitely advantage. But then my audience is today parents. Aur bagal mein bachche baithe to pooch pakad ke baithe to wo bhi baithe hue. But same thing, it is advantages. I'm an academy mein. Today I'm addressing lakhs of people together. But offline mein wo possibility nahi. But offline has its own impact. So fortunately, this batch, it is completely offline. And I hope that you and me collectively will definitely help our children to get over that. Thank you, Rajesh, sir. Sure. Anybody else, sir? Arnav Sharma ki mummy. Ji, sir, thank you so much aapke speech ke liye. Aur hum yahi umeed kar rahe, sir. Kyunki bachon mein kya ho gaya hai, matlab main samjha nahi paungi shayad. Jo hum chahte hain, wo value nahi aa rahi hai. Okay, ma'am. Usi taraf ja rahe hain, bachche dusri taraf ja rahe hain. Okay, ma'am. बच्चों में वो क्वालिटी आने के लिए, वो वैल्यूज आने के लिए सर आप लोगों की हेल्प चाहिए. बिल्कुल मैम, थैंक यू मैम. सर आपने बहुत अच्छे से समझाया मैम, कम भाषा में अच्छा समझाया. डोंट वरी मैम. संदेश गिरी सर. हेलो सर, वेरी प्लीज टू सी यू हियर. सर थैंक यू सर, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर, और थोड़ा मोटिवेट भी हो गए, थोड़े हमारे जो ड्रॉबैक्स थे वो भी क्लियर हो गए. क्योंकि एज ए पेरेंट करके हम जो बच्चों से एक्सपेक्ट करते हैं वो ओनली वन वे से करते हैं, पर अकॉर्डिंग टू स्टूडेंट्स व्हाट दे वांट रियली, वो आपने बहुत अच्छे तरीके से समझा दिया हमें. बहुत अच्छा लगा. थैंक यू वेरी मच. थैंक्स अ लॉट. थैंक यू सर. एनीवन एल्स मैम? मधुरा, मधुरा की मदर. यस सर, मुझे भी आपका ये सेशन बहुत ही अच्छा लगा. बहुत सारे डाउट्स थे बच्चों को, जैसे आप सिंगल फादर है वैसे मैं भी सिंगल मदर हूँ. तो आई एक्सपेक्ट दैट शी विल डू वेरी गुड. उसके उसका विल पावर बहुत ज्यादा था, इसलिए उसने ही ये चूज किया है. सो आप हमेशा उसमें मदद करेंगे ऐसी आशा है. और बिल्कुल मैम, मैं मतलब आपको, आपके आपके और बच्चों के साथ में मेरा एक पर्सनल मतलब वीडियो के थ्रू भी होगा, तो यू विल फील दैट कनेक्ट विद मी, बिकॉज एंड सिंस यू सेड यू आर अ सिंगल मदर. आपकी बेटी का नाम क्या है? मधुरा है. यस मधुरा है. मधुरा बेटा देखो, जीवन में वट एवर हैज हैपेंड इज वेरी अनफॉर्चुनेट. आपके ऊपर एक एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी की ये जो एब्सेंस ऑफ फादर है, ये एब्सेंस ऑफ फादर आपको एक अच्छा बच्चा भी बना सकता है, एक बिगड़ा हुआ बच्चा भी बना सकता है. क्योंकि मम्मी पापा दो कुम्हार है, अभी एक हाथ चला गया, तो यू आई डोंट नो, यू आर टू यंग टू अंडरस्टैंड द अमाउंट ऑफ स्ट्रगल दैट योर मदर मस्ट बी गोइंग ऑन ऑल लेवल्स. ये आपकी जिम्मेवारी होनी चाहिए कि माँ के उस स्ट्रगल का एक डिसएडवांटेज ना लेके एक रेस्पॉन्सिबिलिटी के साथ, क्योंकि आपका पूरा मम्मी ने आपका पूरा जो एनर्जी वो आपके ऊपर लगा रखा है, और वहां पे अगर आप गलत ट्रैक पे चले गए तो फिर माँ का एम ही मतलब यू नो आई कैन अंडरस्टैंड व्हाट योर मदर सेड. आई हैव अ सिंगल डॉटर, माँ का काम भी मैं कर रहा हूँ. इट वॉज नॉट ईजी फॉर मी एज अ फादर टू डू, इनफैक्ट इट्स ईजियर फॉर मदर टू डू, बिकॉज माँ बहुत अलग टाइप से डील करती है. मुझे अपनी बेटी का चोटी बांधना, टिफिन डालना, ये सब नहीं आता था, बट मुझे वो सब किया. एंड आई एम वेरी फॉर्चुनेट दैट टूडे आई हैव अ रिलेशनशिप विद माई डॉटर एज इफ शी इज माई फ्रेंड. लड़ते हम तो आई विल एक्सपेक्ट, मधुरा बेटा यू विल प्रूव योर टू योर मदर दैट हर एफर्ट्स वर वर्थ. You will do that, and when I come, yes, I'll meet you. I will. Thank you, sir. आपसे मिलके मैं भी बहुत. Yes, ma'am. आपका mic बंद हो गया. से मिल, आपसे मिल, ये session होने के बाद मैं भी बहुत motivate हुई हूँ, और हम यानी मैं बता भी नहीं सकती कि क्या feel कर रही हूँ. Don't worry, ma'am. मधुरा ma'am, देखो जीवन में संघर्ष तो करना पड़ेगा. It's very unfortunate. Whatever, I don't know what has happened to you. In fact, let me tell you, ma'am. Let me confess that I have also have a broken family. Okay, okay.
माय सिस्टर इज अ डिवोर्सी मैम एंड आई हैव बीन एज अ ब्रदर सपोर्टिंग हर. सो लाइफ में मुसीबतें आएंगी, हमें अपने को भी और अपने बच्चों को भी उस मुसीबत से भागना नहीं, उसका सामना करना सिखाना है. एंड आई विल डेफिनेटली बी पार्ट ऑफ दैट जर्नी मैम. मैं भी उसको वही समझाती हूँ. ड्यू टू कोरोना पीरियड हर फादर एक्सपायर्ड, तो वो ऐसा स्टेज उसके भी लिए भी थोड़ा हार्ड था, पर उसने उसका विल पावर है कि एनडीए क्लियर करना और उसका जो नेवी ऑफिसर बनना, तो मैं उसको सपोर्ट कर रही हूं. एनडीए क्लियर करके जब स्टार लगाओगे ना, उस दिन तुम्हारे हाँ. पापा की याद आएगी, उस दिन अच्छा से खुल के रोना. अभी संघर्ष करने का टाइम है. हाँ सर, तो आप मोटिवेट करिए और हेल्प कीप करिए. आई विल डेफिनेटली मैम. Well, I would like to intermediate, sir. See, the session has been, as usual, very amazing, very motivating, and everything said and done. But then the best part of session that students must understand is that it is a, you know, unless and until you are internally motivated. ठीक है, external motivation तो है ही, ठीक है. वो एक एनवायरमेंट आपको दिया जा रहा है. वी डोंट वांट नीड टू प्रूव आवरसेल्फ कि हम क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, ठीक है. बट ऑल आई वांट इज अनलेस एंड अंटिल आप में वो मोमेंटम है, अनलेस एंड अंटिल आप में वो जज्बा है, यू आर रेडी टू. और जज्बा शुडंट बी फॉर 8 days, इट शुडंट बी फॉर 4 months, इट शुड बी लाइफ लॉन्ग. ऐसा नहीं है कि आपने बस आज किया, कल किया, परसों किया. सो डिटर्मिनेशन, डेडिकेशन, कंसिस्टेंसी, ऑल दिस थिंग्स मैटर्स अ लॉट. And I really expect, generally, very unfortunately, I am saying this, that now that we are handling hundreds of students almost every year in last 2-3 years, so only 10% of candidates have this guts, okay? In spite of getting motivation from one of the best mentors available, and in spite of, you know, pushing you hard through a tough routine, tough academic development, everything said and done, but still, only 10% बच्चे हैं जो मेहनत कर रहे हैं, जो एक्चुअली में बिना किसी मास्क के काम कर रहे हैं, ठीक है. एंड आई होप दिस बैच में ये रेशियो बढ़े. शुड आई होप और नॉट स्टूडेंट? बिल्कुल I have yes, told sir. One first yes, class sir. Itself that generally I believe in the tagline of Sprite, okay, and that is how life should be. Seedhi baat, no bakwas, theek hai na? So, aapko bhi action oriented rehna padega, because ultimately what is going to pay you fruits is action only, theek hai? Aap baatein kitni bhi kar lo. ठीक है, आप मन कितना भी बना लो, आप डिटरमिंड कितने भी हो जाओ, लेकिन अनलेस एंड अंटिल यू आर पुशिंग योरसेल्फ इन एक्शन, ठीक है. और एक्शन में लाना, वी आर एट एफपीआई, वी आर अ डे स्कॉलर यूनिट, वी आर नॉट अ रेसिडेंशियल यूनिट बाय इट्स नेचर. ऑल्दो वी हैव अराउंड 10-15 कैंडिडेट्स एज पार्ट ऑफ रेसिडेंशियल हॉस्टल, बट देन उनके लिए भी आप समझ लो कि आपका फौज में आपने जाना है, एनडीए एग्जाम आपने देनी है. आपको जैसे विधि बता दी, हम बता देंगे आने वाले टाइम में, बट उसको करने का काम आपके हाथ में है, ठीक है. उसमें हम कुछ नहीं कर सकते. सो एट द सेम टाइम आई वुड लाइक टू बी वेरी क्लियर, वेरी ट्रांसपेरेंट ऑन डे वन, दैट पेरेंट्स को भी ये समझना पड़ेगा कि अनलेस एंड अंटिल, और पेरेंट्स को दिखता है घर में, पेरेंट्स कैन इजीली आइडेंटिफाई कि वेदर माय सन इज और माय डॉटर इज एक्चुअली स्टडीइंग और शी इज जस्ट प्रोजेक्टिंग, ठीक है. So the moment you get that kind of sensation कि ये कर नहीं रही है, सिर्फ दिखा रही है, या कर नहीं रहा है, दिखा रहा है, at that time आपका value should be very high. आपने उसको कम वॉट में, you have to push them, है ना. We will be doing it. हमारा 8-9 घंटे जितना time बच्चा हमारे, try our best to bring the best version out of him. But then ultimately हम कर ले, आप कर ले, लेकिन अल्टीमेट सक्सेस लाइज इन द इंटरेस्ट ऑफ कैंडिडेट, अल्टीमेट सक्सेस लाइज इन द विश ऑफ कैंडिडेट टू टेक हार्ड वर्क, टू टेक एफर्ट्स, ओके. आई बिलीव विद दिस वी शुड एंड विद दिस सेशन सर. इट वाज अ माइंड ब्लोइंग सेशन. थैंक यू. आई एंजॉयड इंटरेक्टिंग विद बोथ स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स, एंड आई विश आप लोगों को कभी सीधा भी मिलने का मौका मिलेगा. बिल्कुल सर, डेफिनेट. थैंक यू सर. Thank you. Thank you, sir. Thanks, sir. Thanks, sir. We'll see you all tomorrow morning.